municipality or the gram panchayat also. So what are the things which the people are doing? How the gram yojana, gram sadak yojana kar rahe hai, kaise kar rahe hai? इसके लिए आप एक प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग कर सकते हैं. फील्ड वर्क में भी सोशियोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री. सपोज आई विल जस्ट गिव यू द इंटर्नशिप वन एग्जांपल. सपोज मान लीजिए हमारे पास नेक्स्ट ईयर सम इलेक्शन में भी कमिंग अप, लेट अस से. तो पॉलिटिकल साइंस का डिपार्टमेंट है हमारा, 6 बच्चे हम आइडेंटिफाई करके हम कुछ पॉलिटिकल पार्टीज में उनके लिए इंटर्नशिप के लिए भेज सकते हैं क्या? Nowadays, it is a more technological political rally rather than the physical rally. So how techno-savvy your students are there? How you are motivating the students for the political theory and the sociology is also more important. Microbiology, biotechnology and other departments can have the internship in some companies. But looking into the various constituents of the colleges, मान लीजिए आपका कॉलेज में यूजी है, पीजी है, एंड यू हैव टू अप्लाई टू द नैक इन द पीजी कॉलेज ओनली. सपोज इफ यू आर हैविंग द यूजी एज वेल एज पीजी, दैट मींस एमए इकोनॉमिक्स, एमए पॉलिटिकल साइंस, एमए हिस्ट्री का साथ साथ आपका पास एमएससी बायोटेक्नोलॉजी, एमएससी केमिस्ट्री है, तो आपको पीजी कॉलेज का में ही आना पड़ेगा फॉर द असेसमेंट एंड एक्रेडिटेशन. नाउ कमिंग टू दिस क्राइटेरिया ऑफ द 1.3.1, सो मैक्सिमम यू कैन गेट 40 इन दैट वेटेज ऑफ द मैट्रिक. बट हाउ यू आर डूइंग, यू हैव टू इवेल्युएट. दैट मींस 0 to 4 का स्केल में आप अपना लेवल में स्तर पर आप कर सकते हैं. This is one of the things which I would like to correlate here, the fostering the global competencies among the students, developing the skilled human resources of a high caliber. That means unke liye, suppose maan lijiye wo microbiology hai, testing kaise kar sakte hai, microbiology biotechnology hote to kaise uska practical knowledge hai, ye knowledge component hota hai, skill component. Dono tarah se how you develop the good human resources, that depends upon the core value of the NAC and the institution. NAC is only propagating that these are the things can be done in the colleges and the universities, preparing the students to achieve the core competency. Core competency are 2 things. One is the knowledge component, where you will be assessed the student based on the BA, BSc and BCom. And a core competency is also skill. Jaisa jaisa student aata hai class ke liye, उनका क्लास का जो स्किल कंपोनेंट है, दैट मींस कंप्यूटर एज वेल एज द टेक्निकल नॉलेज, वेदर हाउ दे आर डूइंग, वो लर्निंग आउटकम में कन्वर्ट करके आपको उनका असेसमेंट कर सकता है. एस्टेब्लिश द कोलैबोरेशन विद द इंडस्ट्रीज, नेटवर्क विद द नेबरहुड एजेंसीज एंड फॉस्टर अ क्लोजर रिलेशनशिप. देयर इज अ वन क्वेश्चन इज देयर इन द criteria 2, stating that how many of the students are having the internship somewhere, and also the collaborative assessment, how it does. There is a one question, it is there in the NAC with network neighborhood thing. Here you can look into the 2 things. One is, if your college is nearer to some industry, there is, you can have a collaboration with the industry. Suppose if you does not have, then you may have some other colleges also or other universities also. So along with the university also, you can have a network. Suppose, for example, just to share with you, main Rewa mein ek chemistry ka professor hoon. Mera paas Indore mein UGC ka ek sanstha hai. Usme main collaboration kar sakta hoon aur network kar sakta hoon. तो मेरा रिसर्च पेपर के लिए और मेरा टेक्निकल नॉलेज के लिए मैं कंबाइन कर सकता हूँ. सपोज इफ देयर इज अ भोपाल यूनिवर्सिटी इज देयर, सागर में एक कॉलेज है, तो फिस्ट प्रोग्राम के लिए 2 प्रोफेसर फ्रॉम द यूनिवर्सिटी एंड 1 टीचर फ्रॉम द कॉलेज कैन कंबाइन टुगेदर एंड मेक ए कोलैबोरेटिव रिसर्च ऑल्सो. सो इट डिपेंड्स अपॉन यू टू थिंक अबाउट हाउ एग्जैक्टली यू आर डूइंग. And by doing the research, you can also take the help of the student. That means,
स्टूडेंट इज ए नर्व सेंटर, जो नया टेक्नोलॉजिकल एडवांस होता है स्टूडेंट को पहले पता होता है, बिकॉज दे आर वेरी अलर्ट इन द टेक्निकल एडवांसमेंट. नो, द स्टूडेंट नीड टू बी टेकन केयर बाय द कॉलेजेस फॉर मेकिंग द रिसर्च कंपोनेंट एज द गुड वन. देन टूवर्ड्स द वर्ल्ड ऑफ द कॉम्पिटेंट फील्ड वर्क. नाउ मेनी कंट्रीज आर लुकिंग अबाउट द इंडिया बिकॉज the skill component is good in Indian student. So, हमारा student का जो skill component आगे बढ़ाने के लिए government of India is having several schemes. Innovations के लिए अटल innovation mission है, MHRD में innovation cell खोला है, and there are several other innovative way to develop the inculcating the value system among the student. The skill development is a crucial for the success of the student in the job market. So, एक student suppose मान लीजिए कोई placement agency में चले जाते हैं, तब agency उनको पूछते हैं आप कौन सा college से आए हैं, कहाँ से आपने पढ़ के आए हैं. तब आपका college अच्छा grade में आ गए तो आपका student को कोई ना कोई नौकरी मिलता है. आई विल गिव यू अ स्मॉल एग्जाम्पल ऑफ हाउ ऑनलाइन एजुकेशन कैन हेल्प. सपोज यू आर हैविंग अ इंग्लिश डिपार्टमेंट इन योर यूनिवर्सिटी. नाउ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन कोर्सेस होता है. सपोज इफ योर स्टूडेंट इज टेकन दैट कोर्स, देन योर स्टूडेंट विल बी एक्सेप्टेड एवरीवेयर इन द वर्ल्ड. तो जो भी स्टूडेंट ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन कोर्स पढ़ा के आगे बढ़ता है, then that student will be accepted everywhere in the world. So it is happening and you kindly look into it. खास तौर पर मैं मध्य प्रदेश से जो स्टूडेंट है और टीचर्स है उनसे लिए विनम्र विनंती करता हूँ, वे इंग्लिश स्पीकिंग के लिए थोड़ा आगे कार्यक्रम करें. Shoulder the responsibility of inculcating desirable value system among the students. It may be discipline. जो student हर बार class में late आता है उसका discipline ठीक नहीं होता है, तो उसके लिए आपको अलग तरीके से सोचना पड़ेगा. And the timeline has to be there. And how you will inculcate the student the discipline. NCC, NSS. And there are various methodologies will be there to inculcate the value system among the students. Coming to the another two more core values of the NAAC, universal core values like truth, जो सच है वो तीन दिन से ज्यादा रुक नहीं सकता है. If you आप झूठ बोलने के बाद भी वो झूठ ज्यादा दिन नहीं रह चलता है. So truth will come out and state that I am the truth. So Bible में कहावत है जो सच है वो तीन दिन के बाद आगे आ जाता है. जब भी आप झूठ बोलेंगे तो भी वो सच नहीं होता है. So सच सच ही होता है. How you will inculcate that type of the truth in the students and righteous conduct? That may be the hostel, it may be there in the library, or it may be there in the laboratory. How exactly the students will inculcate the values among the students is one more necessary. Cooperation and mutual understanding at the early stage, and you can mold the student at the early stage. When the student comes to the first year of the student in the BA, BSc, BCom, you can mold it. But third year, जब जब वो third year में आता है वो आपको उनको मोल्ड नहीं कर पाएंगे. सो माय रिक्वेस्ट दैट टू द टीचर्स इज दैट व्हेन द स्टूडेंट कम्स एट द फर्स्ट ईयर लेवल यू काइंडली मोल्ड देम. अनदर थिंग जस्ट टू शेयर विद यू ऑल द टीचर्स इज दैट व्हेनेवर द स्टूडेंट कम्स टू द फर्स्ट ईयर लेवल यू काइंडली मेक श्योर दैट वन बुक विल बी क्रिएटेड फॉर हिम वन पेज. व्हाट इज दैट पेज? आपका नाम, स्टूडेंट का नाम, देन द एड्रेस, देन द पिताजी का नाम, माताजी का नाम, then what is their qualification and what the student would like to do.
suppose if we would like to say something like that, then accordingly you mentor the student and accordingly you mold the thing. Suppose a student would like, if a BCom का student है, वो BCom के बाद chartered accountancy करना चाहते हैं, तो आप उनको BA BCom first year, second year में PE1, PE2 के लिए तैयारी कर लीजिए. So that student will be happy at the end of the third year. Suppose मान लीजिए BA का एक student history का होता है, political science, history and economics is a subject, and he wanted to become an IAS officer. तो आप ऐसा कर लीजिए, उनको first year से ही उनको जो भी कॉम्पिटेटिव सक्सेस रिव्यू से लेकर सभी आप उनको प्रोविधान कर दीजिए, लाइब्रेरी में उसको ज्यादा समय बिता दीजिए, सो दैट द स्टूडेंट एट द सिक्स्थ ईयर एटलीस्ट ही विल बिकम द वन ऑफ द आईएएस ऑफिसर. सो जो अच्छे तरह से काम करता है वो हो जाता है, जो कोशिश करता है उसको कभी भी हार नहीं होता है. एक दो अटेम्प्ट ज्यादा लेंगे मगर फिर हार नहीं होता है. One or the other way, success will come to the fold of the student. मैं इतना ही निवेदन करता हूँ सभी फैकल्टी से, उनका जो मेंटरिंग होता है वो अच्छा तरह से होना चाहिए, so that the student will come to the higher level. Promoting the use of technology is another core value of the NAC. The traditional methods of the chalk and talk method is the good method, but along with the chalk and talk method, we also need to have the online learning or the electronic learning. That means the students' curriculum should be in such a way that there should be face-to-face interaction, there is an online education, there is an e-learning. So mera nivedan hai sabhi faculty se, main is madhyam se sabhi logon se prarthana karta hu, abhi 2020-21 ka academic calendar mein 80% should be face-to-face education and 20% if you make online education, some part jo hai, jo subject, do teen subject jo hai, aap unko online mein teach kar dijiye, that will facilitate the student in a better manner and you can ask the online question also to them. Enrich the learning experiences of the students by providing the state-of-the-art educational technologies. That means जो आपका यूज ऑफ टेक्नोलॉजी है, सपोज मान लीजिए आपके पास एक छोटा स्टूडियो कर दीजिए, या तो कुछ रूम के लिए आप अपना लेवल में लैपटॉप में ही एक कंप्यूटर बना के आप उसको स्टूडियो बना के एक छोटा तरह से कर सकते हैं, दैट यू कैन क्रिएट. एंड कैंपस कम्युनिटी नीड टू बी एडिक्वेटली प्रिपेयर टू मेक द आईसीटी यूसेज ऑप्टिमली. दैट मीन्स जो कभी कभी क्या होता है, हमने भी देखा है, आपने भी देखा है, तो कॉलेज में चले गए तो बोलते हैं सर वाईफाई कनेक्टिविटी बहुत अच्छा है, मगर जब आप लाइब्रेरी में चले जाएंगे उधर यूज नहीं होता है, आप हॉस्टल में चले गए तो उधर यूज नहीं होता है. तो वाईफाई कनेक्टिविटी तो है मगर कनेक्टिविटी नहीं होता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए. तो वाईफाई एंड द कंप्यूटर कनेक्टिविटी, दैट नेटवर्क कनेक्टिविटी शुड बी वेल नेटवर्क. And quest for excellence is the last thing. If you are doing all good job, and I think nation building is not a problem. Quality individual should be there, and quality faculty should be there, and the faculty should take all the classes whichever relevant to them, and how they are molding the student is should be there. And if you are having a quality individual, I think you will have a quality institution. पहले मैं जैसा आपको निवेदन करता हूँ, पहले हम, जब हम अच्छा होते तो सभी लोग अच्छा हो जाएंगे. तो खुद स्टूडेंट टीचर्स शुड बी वेरी गुड इन द कॉलेजेस, देन बिल्डिंग द नेशन इज नॉट ए गुड थिंग, इज नॉट ए डिफिकल्ट थिंग, बट इट कैन बी डन बाय द स्टूडेंट्स एंड आल्सो द टीचर्स, एंड डेमोन्स्ट्रेटेड ड्राइव टू डेवलप देमसेल्व्स in centers of excellence. That means the students need to be project based learning, sports acha hona chahiye, co curricular activity acha hona chahiye, and then curricular activity bhi acha hona chahiye. Jo college mein sabhi acha hote to college ka grade, NAC ka grade bhi acha hi aa jayega. Only thing is that you have to document whatever you are doing. jaisa hum aaj webinar kar rahe hain, aaj webinar hone ke baad humne kya seekha hai,
कैसा हमारा डॉक्यूमेंट होना चाहिए, हमने कुछ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के लिए रखा है क्या, तो रिकॉर्डिंग इज मोर इम्पोर्टेंट इन द एक्रेडिटेशन प्रोसेस. एक्सलेंस इन ऑल दैट दे विल कंट्रीब्यूट टू द ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ द हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन एंड क्वेस्ट फॉर एक्सलेंस शुड बी द लोगो फॉर द हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन. इस मंत्र को जप करने के लिए दो तीन चीज करना चाहिए. वो क्या है? वन, स्टीयरिंग कमेटी शुड बी कंस्टिट्यूटेड बाय द कॉलेज विद अ गुड नंबर ऑफ फैकल्टी. दैट मींस यंगर फैकल्टी भी होना चाहिए एंड एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी भी होना चाहिए, स्टूडेंट होना चाहिए एंड अल्यूमिनी आल्सो यू कैन टेक द हेल्प एंड वन बॉय एंड वन गर्ल बोथ शुड बी देयर. जो छात्र संघ होता है उनका भी आप सपोर्ट ले लीजिए सो दैट इट विल फैसिलिटेट द इंस्टीट्यूशन इन अ बेटर मैनर. What I would like to share with you in this cartoon is that one. It is a student enrollment. जैसे-जैसे भी student आता है, मैं खासतौर पर मध्य प्रदेश गवर्नमेंट से अनुरोध करता हूँ. सपोज मान लीजिए रेवा का स्टूडेंट है, इंदौरी का स्टूडेंट है, ग्वालियर का स्टूडेंट है, भोपाल का स्टूडेंट है, सागर का स्टूडेंट है और अलग अलग जो ट्राइबल एरिया से भी स्टूडेंट आते हैं. स्टूडेंट एनरोलमेंट इज वन ऑफ द थिंग्स विच नैक इज आल्सो लुकिंग. तो फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स है वो कौन है, उसके लिए मेंटरिंग कैसे किया है, उनको उन्नति के लिए हम आप लोगों ने क्या क्या कार्यक्रम किया है उसके बारे में आप सोच लीजिए. मैं ये सोचता हूँ जो हायर एजुकेशन में फर्स्ट जनरेशन लर्नर आता है उसका लाइफ बिगिन होता है. सो द पीपल हु आर कमिंग टू यूर कॉलेज need to be looked into by the institution. It is all about you. You in the sense student. So student ka enrollment achha hona chahiye and the student need to be taken care by the colleges. Now, I just cover up 2 to 3 criteria for you just to share with you student enrollment and profile. In the question of this 2.1, it states that the student enrollment, the percentage of seats filled against the seat reserved for various categories like SC, ST, OBC and then divyangjan friendly ke liye kitna hai, to uska bare mein aapko idhar dena padta hai. Now as the government of Madhya Pradesh is centralized the admission process, you can look into that one. Apart from the compliance of the various regulation जो मध्य प्रदेश हायर एजुकेशन काउंसिल से लेकर जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रेगुलेशन होता है वो तो फुलफिल करना पड़ता है. ऑन एंड अबव सपोज देयर इज अ माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन इज देयर एंड ऑन एंड अबव द रेगुलेटरी थिंग्स आर देयर, दैट मींस द सीट्स आर फिल्ड बट 20% ऑफ द न्यूमरेटरी सीट्स आल्सो दे कैन हैव दैट आल्सो कैन बी कोटेड इन द स्टूडेंट एनरोलमेंट एंड द प्रोफाइल. Coming to the educational background also, you can look into it. Catering to the student diversity. There is a one criteria, key indicator in the NAC, it is there. That is the catering to student diversity. जहाँ students से आते हैं, उसका diversifiable background होता है. वो local on the locational disadvantage होता है. I will just give you one example of the West Bengal. एक कॉलेज है तो विमेन्स कॉलेज है तो स्टूडेंट जो है वो 11 बजे ही पहुंच सकता है क्योंकि उस इलाके में बस नहीं आते तो कॉलेज नहीं चल पाएगा. तो जहां बस आता है उधर से ही लोग आ जाते हैं. सो मोस्ट ऑफ द क्लासेस विल बी फिल ओनली व्हेन दैट बस कम्स टू द कॉलेज. सो द वेरियस डिफिकल्टीज will be faced by the college depending upon the various stakeholders and various geographical advantages and disadvantages. So the institution need to look into it. The efforts made by the students and also the teachers. Now in the catering to diversity, there is a student to full-time teacher ratio is there. A full-time teacher ratio is the one
इफ द टीचर इज टेकिंग 90% ऑफ द वर्कलोड ऑफ द रेगुलर टीचर एंड ही हैज बीन अपॉइंटेड इन वन ईयर फॉर फ्रॉम द डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन और बाय द कॉलेज विल बी कंसिडर्ड एज द फुल टाइम टीचर. इसी के लिए मैं सभी कॉलेज का फैकल्टी से अनुरोध करता हूँ वे NAAC का मैनुअल डाउनलोड करके उसमें ग्लोसरी में आप जाके देख सकता है व्हाट इज द फुल टाइम. एज आई टोल्ड यू आई विल रिपीट वंस अगेन दैट इफ द टीचर इज टेकिंग अगेंस्ट द सैंक्शन पोस्ट ही हैज बीन अपॉइंटेड इन अ टेम्पररी विद वन ईयर एज द फुल टाइम टीचर एंड द अपॉइंटमेंट इज ऑर्डर इज देयर फॉर फुल ईयर देन he will be considered as a full time teacher for the assessment purpose. So isi ke liye faculty ko need not to worry about that one. NAAC is taking care the institutions in different things. Sometimes what happens, NAAC is asking the question in the manual, pehle inko sanitize karwao, add on programs. Also value-added program. Now, what is a value-added program? Value-added program, it adds a value to the program. Suppose, let us say, एक student जो है BA English कर रहा है, तो English language and lab test training is one of the things 6 months course you can do for the benefit of the student. Suppose मान लीजिए एक BCom का student है. तो सर्टिफिकेट कोर्स ऑन प्रैक्टिकल टैक्सेशन के लिए एक आप सर्टिफिकेट कोर्स बना सकते हैं. इसमें भी द वैल्यू एडेड कोर्स. सपोज इन द कॉमर्स इफ यू आर एडिंग द सर्टिफाइड प्रोग्राम फॉर द जीएसटी, उसके लिए आप टैक्स कंसल्टेंट को बुला सकते हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट को बुला सकते हैं. तो सम फैकल्टी मे टीच इन दैट सब्जेक्ट ऑल्सो, बट दिस वैल्यू एडेड कोर्सेस मे बी देयर इन द कॉलेज. Depending upon the college to college, you can have the this type of the thing. Suppose, for example, you are having the MSc computer science in the college. So .NET and Visual Basic, if it is not in the subject, you can teach the student with the value added courses. A course is the one. Just to share with you from the NAAC terminology, what is a course? A course is a course is the unit of 2 to 6 credits in a formal program. That may be BA, BSc, BCom is a program. It is not a course. A course is in a one program. There may be 90 credit to 120 credit depending upon the subject and the program. Variation will be there. A 3 credit course will have 3 classroom sessions and 1 hour duration. Each week for the entire semester will be considered as the course. Now there are several subjects will be there. A subject will be further divided into the paper. That paper is one sometimes in your language will be called as the course. Now add-on course. Add-on courses are the one where the university or the different regulatory bodies will give you the approval for running that type of the add-on program. Add-on program is suppose mass communication and the journalism is the subject which you are teaching in the BA. Now TV production you can make an add-on program. So there is a print media, there is an electronic media is there. So electronic media TV production may become as an add-on program. Suppose you are having a BA psychology and you have a clinical psychology, but industrial psychology is not in the main what you call program. Then and functional Hindi, it may be for some other state. So for Madhya Pradesh it is a Hindi belt and everybody has to take a Hindi as a subject. Health and fitness and lifestyle management. मध्य प्रदेश में बहुत सारा कॉलेज में ग्रह विज्ञान है. ग्रह विज्ञान का साथ साथ तो हेल्थ फिटनेस के लिए हम कुछ कोर्स एड ऑन प्रोग्राम कर सकते हैं क्या?
तो आप सोच सकते हैं. तो डिपेंडिंग अपॉन द प्रोग्राम विच यू आर रनिंग इन यूर कॉलेज यू विल बी एबल टू मेक अ वैल्यू एडेड प्रोग्राम और एड ऑन प्रोग्राम. नाउ स्टूडेंट परफॉर्मेंस एंड लर्निंग आउटकम इज देयर इन देयर इन द सेकंड क्राइटेरिया. इन द सेकंड क्राइटेरिया द रियल टेस्ट ऑफ द स्टूडेंट लर्निंग will be happens in the student performance. When a student is evaluated by the teacher, how it will be evaluated? It may be monthly test, it may be sudden test, or it may be open book examination, or it may be the end semester examination. You will be able to judge the student, and those type of the examinations which you conduct, it may be project based learning, it may be Viva Voce, or it may be any type of the things which you will be able to judge the student knowledge component, skill component, and analytical skill. So that way you can make the student performance while in the second criteria 2.6. So there are several methods are there. You can look into the different methods by the different teachers. Science, arts, and humanities will be evaluated differently by the teachers of the respective. Now, student satisfaction survey is a new area where the NAAC has brought out the student satisfaction survey from 2017 onwards. That means any college which is submitting self-study report to NAAC need to have at least all the students' email ID intact. That means when a student coming to the first year of your college for the admission, he or she should have the email ID. Suppose in the third year, if the student is not having, kindly make sure that that student will have the email ID. Mera nivedan hai, sabhi prachary gan se aur faculty se, pradhyapaka gan se maine nivedan hai. जब अभी नया एकेडमिक सेशन जुलाई में जब शुरू हो जाएगा फॉर्म भरने के लिए, तब सभी स्टूडेंट का ईमेल आईडी होना चाहिए. सपोज इफ दे आर नॉट हैविंग, काइंडली मेक श्योर दैट इन योर कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट दे विल हैव द ईमेल आईडी बाय द ईच स्टूडेंट. मेरा निवेदन है सभी से, नैक का स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे होने का पहले जब भी आपका पास 560 स्टूडेंट है, 560 स्टूडेंट के लिए आप ही एक ईमेल भेज दीजिए. नैक का फॉर्मेट हिंदी में भी अवेलेबल है, आप लोग उसका यूज करके अपना लेवल में एक स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे बना सकते हैं. तो आपको भी पता चलेगा आपका कॉलेज स्टूडेंट आपके लिए कैसे बोल रहे हैं, हाउ दे आर इवेल्युएटिंग यूर कॉलेज ऑन द स्केल ऑफ द 0 to 4 स्केल. तो मेरा निवेदन है कॉलेज से, NAAC असेसमेंट जाने का पहले ही एक बार आप अपने लेवल में एक स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे कर दीजिए. एंड NAAC स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे का जो क्वेश्चन है, 21 क्वेश्चंस आर देयर इन द NAAC मैनुअल एंड आल्सो इट इज अवेलेबल इन द वेबसाइट. आप स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन छात्र संतुष्टि के लिए NAAC ने एक क्वेश्चनेयर बनाया है, उसका अंतर्गत आप उसका क्वेश्चनेयर यूज करते हुए आपका कॉलेज में इसका एक मूल्यांकन कर लीजिए. देयर सेटिस्फेक्शन लेवल इज टू बी डिसाइडेड बाय द काइंड ऑफ एक्सपीरियंस एंड अंडरगो द एक्सटेंट ऑफ द कंफर्ट फीलिंग. आप अपने स्टूडेंट से पूछ लीजिए, यू रेट दिस अवर कॉलेज इन द 0 to 9 स्केल और 0 to 5 स्केल, तब आपको पता चलेगा आपका कॉलेज के लिए स्टूडेंट का माइंडसेट में उनका इन फ्रंट ऑफ देम हाउ एग्जैक्टली यू स्कोर इन द माइंड्स ऑफ द इन द आईज ऑफ द स्टूडेंट. मेरा एक निवेदन है आप लोगों से, जब भी स्टूडेंट नहीं आएगा तो हमारे के लिए कोई कॉलेज में काम नहीं है. स्टूडेंट कॉलेज के लिए आते हैं, इसी के लिए हमारे को कॉलेज में काम है. तो जब हम स्टूडेंट नहीं होते तो काम नहीं करता कर सकते हैं. तो स्टूडेंट इज द प्राइमरी स्टेक होल्डर इन द कॉलेज. जब तक वो स्टूडेंट नहीं आते हैं
यू डोंट हैव द वर्क इन द कॉलेज. इसी के लिए हमारा मूलभूत उद्देश्य ये होता है जो छात्र संतुष्टि अच्छा तरह से होना चाहिए, गुरु का जो पद है उसका उपयोग करते हुए हमारे को जो गुरु मंत्र उपदेश दिया है आपके लिए, आपने सभी लोगों ने पीएचडी किया है, सभी लोग आप अच्छे तरह से पढ़ाई करिए और स्टूडेंट को अच्छे तरह से नॉलेज कंपोनेंट एंड स्किल कंपोनेंट बढ़ाने का कार्यक्रम करिए. स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन इज वन ऑफ द न्यू थिंकिंग प्रोसेस विच NAC हैज मेड एंड NAC का वेबसाइट में उसका क्वेश्चनेयर है, आप उसको डाउनलोड करके आपके कॉलेज लेवल में उसका इवैल्यूएशन पहले ही कर लीजिए. दैट इज वन थिंग विच आई वुड लाइक टू शेयर विद यू. द हाईलाइट ऑफ दिस क्राइटेरिया फिफ्थ क्राइटेरिया माय कलीग डॉक्टर विनीता साहू विल बी टॉकिंग. आई ओनली वुड लाइक टू शेयर विद यू हियर इज द होलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ द प्रोग्रेशन. होलिस्टिक डेवलपमेंट क्या होता है? जो स्टूडेंट है जब आप उनको चर्चा स्पर्धा में भाग लेने के लिए बोलिए तो वो चर्चा स्पर्धा में भाग ले जाएंगे, जब स्पोर्ट्स में भाग लेना होते तो वो स्पोर्ट्स में भाग लेंगे, जब क्लासरूम में उसको पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन करना है तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन वो करेंगे. तो कोई भी कार्यक्रम आप उनको देंगे वो अच्छे तरह से करेंगे. वन मोर थिंग इज दैट होलिस्टिक डेवलपमेंट. सपोज मान लीजिए हम अभी वेबिनार कर रहे हैं तो हम एक स्टूडेंट को भी साथ में लेके चले जाते हैं. स्टूडेंट ऑल्सो विल हेल्प इन द कॉलेज हाउ एग्जैक्टली द टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट आर देयर. जो बच्चे अच्छे तरह से टेक्नोलॉजी यूज करते हैं तो उनसे भी आप अनुरोध करके एंड हिज और हर होलिस्टिक डेवलपमेंट, दैट मीन्स वैल्यू बेस्ड एजुकेशन टू द स्किल बेस्ड एजुकेशन. तो सर्वांगीण उन्नति के लिए बच्चे का हम क्या कर सकते हैं उसका बारे में आप सोच सकते हैं. मैं एक स्लाइड आपका सामने रख रहा हूं. दिस इज अबाउट द स्टूडेंट लर्निंग. सो इट इज ऑल अबाउट यू. जब स्टूडेंट कॉलेज में नहीं होते तो हमारे के लिए काम नहीं है. वैसे ही जब स्टूडेंट आते होते तो हम उसको कैसे देखभाल करते हैं. वन डे वन ऑफ द स्पीकर वॉज टेलिंग एड्रेसिंग टू द टीचर, जब आप अपना स्टूडेंट को अपना बच्चे से ज्यादा प्यार करते हैं तब आप अच्छा टीचर बन सकते हैं. तो मेरा एक निवेदन है आप लोगों से. Somebody was telling that the if you love the students more than your child and he or she will be a good teacher. And how psychological counseling will help you, it depends upon you. You in the sense both teacher and student. So it depends upon you to think about how we are taking care of the students in our colleges. Student support में जो है फिफ्थ क्राइटेरिया में प्लेसमेंट सेल, गाइडेंस सेल, साइकोलॉजिकल काउंसलिंग एंड ग्रीवेंस रिड्रेसल, दिस आर सम ऑफ द थिंग्स आर देयर. आई विल गिव यू वन स्मॉल केस स्टडी व्हाट आई हैव सीन इन फ्यू इयर्स बैक ऑन द ऑन साइट विजिट. एक छोटा कॉलेज है पांडिचेरी में, तो एक लेडी जो है साइकोलॉजिकल काउंसलिंग कर रहे थे. तो एक जो गर्ल है उसका फैमिली में थोड़ा प्रॉब्लम था, इसी के लिए शी वॉज नॉट एबल टू टेक अप हर एग्जामिनेशन. तो बार बार वो टीचर के पास आके बोलते थे मैडम मेरे पास ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है. तो व्हाट द साइकोलॉजिकल काउंसलिंग द टीचर मैडम इज हैविंग, शी हैज गॉट द 10x10 रूम एंड इन दैट 10x10 रूम देयर इज टू चेयर्स विल बी देयर, वन फॉर द टीचर टू सिट एंड अनदर इज टू द student to sit. Other than that, there is no place for sitting. Third thing is that jab student aate hain counseling center mein, udhar I think thoda dim light mein hoga. That means a student who can confess whatever they have done wrongly or rightly, they can ask the teacher. And the third thing is that jo ek student tha, he was a boy. And he was telling that sir, मैं जो मैडम मैं जो पान खाता था जो मुंह में रखता था, so he wanted to leave that tobacco chewing. Then the madam has given him the lot of counseling. After that, the 2 months later, he came and told, confessed that yes, I have left that type of the
थिंग। सो मेरा निवेदन है सभी प्राचार्यगण से, एक छोटा काउंसिलिंग सेल भी होना चाहिए। अभी जैसा कोविड 19 सिचुएशन है, साइकोलॉजिकल काउंसिलिंग इज आल्सो मोर रिक्वायर्ड ड्यूरिंग द आफ्टर कोविड 19 सिचुएशन। सो इसी के लिए थोड़ा कॉलेज को भी देखना चाहिए, हाउ यू विल एड्रेस द साइकोलॉजिकल लेवल ऑफ द थिंकिंग प्रोसेस एंड आल्सो मेंटली अलर्ट। मेरा निवेदन है सभी फैकल्टी से, आईक्यूएसी के लिए एक जो मेरा स्लोगन है, मेंटली अलर्ट फिजिकली फिट, फिजिकली फिट मेंटली अलर्ट। फिजिकली फिटनेस इन द सेंस कोविड 19 सिचुएशन के लिए फिजिकली फिटनेस नहीं होते तो हम नहीं कर सकते, तो फिजिकली फिट होना चाहिए। मेंटली आल्सो वी हैव टू बी अलर्ट, अलर्ट इन द सेंस जो भी अभी प्रोविजन मिला है, थोड़ा समय मिला है, उसमें हम अच्छी तरह से कुछ किताब लिख सकते हैं क्या, कुछ पेपर अच्छे तरह से लिख सकता है क्या, तो आप सोच लीजिए दैट ऑल थिंग्स यू कैन डू इन द डिफरेंट क्राइटेरिया। खासतौर पर स्टूडेंट के लिए तो स्पेशल डिजाइन इनपुट एंड नीडी स्टूडेंट, नीडी स्टूडेंट इन द सेंस आई नो दैट मेनी टाइम्स द स्टूडेंट्स हैव बीन आस्किंग द सपोर्ट बाय द फैकल्टी मेंबर एंड फैकल्टी मेंबर आल्सो गिविंग लॉट ऑफ द फाइनेंशियल हेल्प एंड बुक्स। कभी कभी किताब देते हैं, कभी कभी आप लोग जो स्टूडेंट के लिए खाने के लिए और फीस भरने का कार्यक्रम भी करते हैं। ये सारा जो है आप थोड़ा डॉक्यूमेंटेशन करके रखना है, दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट। इट्स नॉट ओनली गिविंग द मनी और द फैसिलिटी बट द कीपिंग द रिकॉर्ड ऑफ द पर्टिकुलर थिंग डन बाय द कॉलेजेस इज ऑल्सो मोर इम्पॉर्टेंट। नाउ इन द फिफ्थ क्राइटेरिया there are 20 marks are there, students benefited by the scholarship freeship like that। mera nivedan hai sabhi logon se, jaisa shukla ji ne bataya hai, main aap se anurodh karta hu jabhi criteria jo hai, criteria mein ek key indicator hota hai, suppose in the fifth criteria student support and progression there are three key indicators। The further key indicator is divided into the matrix, that means question। जैसे आपका पास सात subject है, एक question part A part B होता है, बाद में तीन mark का question, दो mark का question, पांच mark का question, ऐसा करके अलग अलग question होता है, वैसे ही आपको quantitative matrix क्या है, qualitative matrix क्या है, इसका बारे में थोड़ा आपको ध्यान रखना है। Suppose quantitative matrix होते तो आपको file upload करना पड़ता है और डेटा टेम्पलेट में ही देना पड़ता है। जो कॉलेज का सपोज मान लीजिए एक गवर्नमेंट कॉलेज रीवा में है, वो अप्लाई कर रहे हैं, तब उनको क्या करना चाहिए, पहले मैनुअल डाउनलोड करना चाहिए, सेकंड थिंग इज डेटा टेम्पलेट डाउनलोड करना चाहिए, थर्ड स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर पढ़ना चाहिए, फोर्थ वाला जो है स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे का जो क्वेश्चन है वो भी डाउनलोड करके रखना है। देन आई रिक्वेस्ट ऑल द टीचर्स टू डिवाइड इनटू द 1 to 6 or 7 ग्रुप एंड स्टडी एंड हैव अ इंटरेक्टिव सेशन इन द कॉलेज। नाउ खासतौर पर मैट्रिक्स में क्या देना है, मैट्रिक्स में एक फाइल डिस्क्रिप्शन होता है और डेटा टेम्पलेट होता है। सपोज इफ यू आर अपलोडिंग द स्कॉलरशिप, सपोज मान लीजिए 860 स्टूडेंट्स आर देयर इन द कॉलेज, 860 में 425 स्टूडेंट्स आर गेटिंग द स्कॉलरशिप, वो 425 स्टूडेंट का हर साल का डेटा आपके पास रेडी होना चाहिए। बड़े बाबू अच्छे तरह से डेटा देना है आप लोगों को। एवरेज परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स बेनिफिटेड बाय द स्कॉलरशिप, दैट मींस 860 डिवाइडेड बाय 425 विल इनटू 100 विल गिव यू द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, हाउ दे आर देयर परसेंटेज विल कैन बी कैलकुलेटेड। You need not to calculate the percentage, NAC portal will calculate. Now, as the title is student support and progression, I will take at least 2 minutes and then I will close this session and I will leave for you for the question and answer session. Free ship provided, remedial coaching, yoga and meditation, placement, and then several things can be done by the colleges under the fifth criteria। मैं
आप लोगों से निवेदन करता हूं, जैसे एक क्वांटिटेटिव मैट्रिक है, तो इसमें 5.1.3 में कैपेसिटी बिल्डिंग ऑफ द स्किल एनहांसमेंट टेकन बाय द सॉफ्ट स्किल, लैंग्वेज एंड कम्युनिकेशन स्किल, लाइफ स्किल लाइक योगा, फिजिकल फिटनेस, हेल्थ हाइजीन, आईसीटी एंड कंप्यूटिंग. तो इफ यू से ऑल ऑफ द अबव, देन यू हैव टू गिव द डॉक्यूमेंट्री एविडेंस टू द नैक. जब तक आप डॉक्यूमेंट्री एविडेंस नहीं देते हैं, हाँ हाँ बोलने से कोई फायदा नहीं है, उसके लिए डॉक्यूमेंट देना जरूरी है. नाउ कमिंग टू द स्टूडेंट प्रोग्रेशन, में परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स पासिंग आउट फ्रॉम द इंस्टीट्यूशन एंड व्हाट परसेंटेज दे आर गोइंग फॉर एम्प्लॉयमेंट एंड स्टेट एंड नेशनल क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, मे बी जेईई और मे बी द यूजीसी नेट. सो दोस थिंग्स नीड टू बी गिवन. आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस ऑफ इन द स्पोर्ट्स एट द नेशनल लेवल एंड इंटरनेशनल एंड द यूनिवर्सिटी लेवल, यू कैन गिव स्टूडेंट काउंसिल. छात्र संघ जो है मध्य प्रदेश में बहुत अच्छा है, तो छात्र संघ कैसे काम करता है उसका बारे में भी आपको देना है. मेरा निवेदन है आप लोगों से, जो आईक्यूएसी होता है, सिक्स्थ क्राइटेरिया गवर्नेंस एंड लीडरशिप में आईक्यूएसी है, आईक्यूएसी में खासतौर पर आप एक वन बॉय वन गर्ल एंड इन अल्यूमिनी आल्सो वन बॉय एंड गर्ल यू कैन टेक फॉर द आईक्यूएसी. नाउ कमिंग टू द अल्यूमिनी एंगेजमेंट, अल्यूमिनी जो पुराना छात्र संघ जो है उसका बारे में आप बताना है. अल्यूमिनी एसोसिएशन कैसे है, उसका चैप्टर है क्या. सपोज मान लीजिए भोपाल में एक कॉलेज है, बॉम्बे में 15 स्टूडेंट काम कर रहे हैं, तो 15 स्टूडेंट मिलके एक चैप्टर बना सकता है कॉलेज का. सपोज दिल्ली में बहुत सारा स्टूडेंट उस कॉलेज का है, तब आप एक छात्र संघ उधर भी बना सकते हैं, सो दैट इट विल बेनिफिट द स्टूडेंट इफ दे आर गोइंग देयर. तो मेरा ये मानना है, वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे. तो कोशिश करने वाला को हार नहीं होता है, तो कोशिश करते रहिए. अल्यूमिनी एसोसिएशन के लिए और इनोवेशन इकोसिस्टम के लिए जो पुराना छात्र लोग है उनके लिए आप एक एसोसिएशन बना दीजिए, उनसे आप बेनिफिट लीजिए. खासतौर पर मैं एक लाइन आपको बताना चाहता हूँ. एक दिन हम एक प्रिंसिपल से बात कर रहे थे, तो प्रिंसिपल ने बताया, सर हमारा पास जो है अल्यूमिनी एसोसिएशन बहुत अच्छा है. वो क्या है सर, हमारा पास साल में 2 बार जो है अल्यूमिनी एसोसिएशन का मीटिंग होता है. वो कब है, अगस्त 15 एंड जनवरी 26. दीज आर द 2 days आर फिक्स्ड फॉर द अल्यूमिनी एसोसिएशन एंड दे कैन हैव ए मीटिंग. तो मीटिंग में पुराना छात्र, पुराना छात्र भी आ सकता है, नया छात्र जो पिछले साल में अल्यूमिनी हो गए वो भी आ सकता है, एंड देन somebody who is there in the company head or many things can be done by the alumni association. Only thing is that alumni is an untapped version for the resources, for the incubation center, for the placement agency, and several things can be done by the alumni association. खास तौर पर मैं government college से ये अनुरोध करता हूँ, जब भी छात्र संघ का उद्घाटन होता है या तो नया छात्र आता है, तब आप पुराना छात्र एक को बुला दीजिए. उस दिन आप उनको थोड़ा मोटिवेशनल स्पीच के लिए बोल दीजिए, सो दैट एवरी स्टूडेंट हु इज देयर प्रेजेंटली योर स्टूडेंट विल बी बेनिफिटेड बाय द कॉलेज. मैं गवर्नमेंट कॉलेज गवर्नमेंट ठाकुर रनत सिंह कॉलेज को रेवा को धन्यवाद देता हूं, और वे आज एक वेबिनार इस माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से प्रारंभ किया है, और मैं खास तौर पर प्रिंसिपल मैडम एंड दोनों शुक्ला जी को मैं तहे दिल से धन्यवाद बताता हूं. और एक कदम आप आगे बढ़े, आपका साथ एक कदम आगे बढ़ने के लिए नैक तत्पर रहेंगे, हम आपका साथ है. और धन्यवाद, धन्यवाद. थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर वेरी इंफॉर्मेटिव लेक्चर. डूइंग अवे विथ ह्यूमन कॉन्टेक्ट इज डिजास्टरस, मैरी बर्गन पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी की हैं, उन्होंने इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के 100% यूज पर बोला था, और उनका कहना यह था कि
we cannot go totally for application of information technology. बहुत अच्छा आपने कहा, तीन बड़ी बातें आपने थ्री डायमेंशनल जो बताई, डॉक्यूमेंटेशन, डिमॉन्स्ट्रेशन एंड डिस्क्रिप्शन. तो हर HEI को ये ध्यान देना है कि उसके पास सभी चीजों का एविडेंस हो, डॉक्यूमेंटेशन हो, और उनका डिमॉन्स्ट्रेशन वो अच्छी तरह से कर सकें और दे कैन डिस्क्राइब. बहुत अच्छा लगा सर, और हम लोग एक्सपेक्टेड थे कि आप बेहतर तरीके से सारी चीजों को, हालांकि बड़ा मुश्किल होता है सर सातों क्राइटेरिया के बारे में बताना, लेकिन इन अ नटशेल आपने लगभग सभी क्राइटेरिया के बारे में अभी बहुत अच्छा लगा सर. और मेरी अपेक्षा होगी कि भविष्य में कभी हमें जरूर मैं फिर आपको याद करूंगा, आपको परेशान करूंगा, और जो है आपका सहयोग हमको मिलेगा. सो मैंने प्रश्न भी ले सकते हैं. पैनलिस्ट हमारी हैं डॉक्टर विनीता साहू मैडम. नहीं नहीं, क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर, पांच मिनट, फाइव मिनट क्वेश्चन आंसर. क्वेश्चन आंसर सर बाद में रखा है सर, जाने दो. शुक्ला जी, सर सर फाइव मिनट क्वेश्चन है आपसे. ओके सर, मैं आपसे अनुरोध करता हूँ क्योंकि हमारे के लिए 2 बजे फिर दोबारा एक वेबिनार है हमारा IQAC AQR के लिए, है ना. तो क्वेश्चन आंसर होते तो हमारा कलीग डॉक्टर विनीता साहू विल डू इट, है ना. विनीता इज नॉलेजेबल एंड शी इज गुड, एंड वो आपको अच्छा तरह से क्वेश्चन आंसर कर देंगे. बिल्कुल ठीक है सर. तो सर क्वेश्चन आंसर सेशन एक्चुअली हम लोगों ने लास्ट में रखा है डिस्कशन वाला पार्ट, इसी के लिए मैं बता रहा हूँ. तो अभी इसको हटा देते हैं ना सर. सर थैंक यू सर, थैंक यू सो मच सर. नाउ डॉक्टर नीलम रिशारिया मैडम, प्लीज आप अपना ऑडियो म्यूट करिए. हाँ, ये पुनः निवेदन है सभी पार्टिसिपेंट्स थे कि अपना ऑडियो को म्यूट कर लें, उससे बड़ा डिस्टरबेंस होता है, बात सुनाई नहीं पड़ती है. और जैसा कि अभी हमारे पहले एक्सपर्ट जो बहुत ही एमिनेंट स्कॉलर हैं, उन्होंने बहुत कुछ बोला, उनको डिस्टरबेंस हुआ. तो मेरा निवेदन है कि सभी लोग अपना जो ऑडियो सिस्टम है उसको म्यूट कर लें. और मैं बहुत ही सम्मान और बड़े आदर के साथ डॉक्टर विनीता साहू मैडम को बुलाऊंगा. और जब मैंने आपके बारे में बात किया था तो सर ने कहा था कि वो मध्य प्रदेश से हैं, इंदौर से हैं, और वो स्थिति को बहुत अच्छी तरह से जानती हैं. तो मैं आपसे आग्रह करता हूं कि आप नाइट के विषय में इन अ नटशेल बातें अपने मैडम. जी धन्यवाद सर. आई होप आई एम ऑडिबल. अभी मैं अपना शेयर करूंगी, आप मुझे इनेबल कर दीजिए सर, प्लीज. सर यस यस, पीपीटी इनेबल कर दें. कुछ मैडम टेक्निकल प्रॉब्लम है. सर इट इज शोइंग होस्ट डिसेबल्ड पार्टिसिपेंट स्क्रीन शेयरिंग. एक मिनट यस मैम. जी जी आरके श्रीवास्तव सर दिख रहे हैं. आरके श्रीवास्तव सर को बहुत बहुत नमस्कार और बड़ा अच्छा लगा आपको देख के सर. मैं चलिए हेगड़े साहब से कुछ जानकारी चाह रहा था, बट एनीवे अभी मैडम के हम लोग बात चर्चा करेंगे. प्लीज सर को कहीं जाना है सर, तो उनका यही निवेदन था कि बाद में क्वेश्चन हमारे के लिए 2 बजे AQAR एक सेशन फिर दोबारा ऑन करना है नैक का तरफ से सर. तो विनेता बोलने के बाद मैं समय मिल गया है तो मैं रहूंगा. ठीक सर. ओके सर. होस्ट डिसेबल पार्टिसिपेंट कुछ प्रॉब्लम आ रही है मैडम, कुछ प्रॉब्लम है. आई गॉट सम प्रॉब्लम्स फॉर शेयरिंग. आप समय ले लीजिए सर, टेक्निकल आप देख लीजिए क्या प्रॉब्लम है. 5 मिनट का समय ले लीजिए. हेगड़े सर आप होस्ट बना दिया था ना. कहां से करते हैं. I'll just share that slide. Yeah, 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 sir. आप इस स्लाइड पे
सर होस्ट आपको बनाया है सर, बना दिया। एक मिनट, मैं विनीता मैडम का स्लाइड होते तो मैं शेयर कर देता हूँ। हाँ सर, मैं आपको अभी लेटेस्ट पीपीटी भेजू क्या गणेश सर? नहीं नहीं नहीं, कल जो मैं भेजा है उसका भेज करता हूँ। ठीक है सर, मैं कुछ अगर करेक्शन किया होगा तो। हेगड़े सर, हाँ अभी आ रहा है क्या? नहीं नहीं नहीं, आप डिसेबल हो जाइए होस्ट से, तो फिर मैं शेयर कर दूंगा। एक मिनट, मैं डिसेबल करता हूँ सर। जी जी जी, आप शेयर करेंगे क्या सर? हाँ तो मैं शेयर कर दूंगा, मेरे पास है मैडम की स्लाइड। हाँ आप शेयर कर लीजिए, है ना, मैंने क्लोज कर दिया हूँ। कुछ प्रॉब्लम आ रही है या तो मैं सर, कुछ आई गॉट सम प्रॉब्लम्स फॉर शेयरिंग ऑफ दिस स्क्रीन। सॉरी मैं अभी करता हूँ। ओके गणेश सर, आप ही शेयर कर दीजिए। हाँ स्क्रीन शेयरिंग अभी आ रहा है क्या? आ रहा है सर, अभी आ रहा है। हाँ आप शुरू कर लीजिए, मैं आई विल बी देयर ना। ओके ओके सर, आप जस्ट पुट अ वर्ड आगे करके बोल दीजिए लास्ट में, देन आई विल बी। हाँ सर, गो अहेड सर। अभी तो स्क्रीन पे कुछ नहीं दिख रहा है। शुक्ला जी को स्क्रीन दिख रहा है? नहीं सर, नहीं सर, योर स्क्रीन शेयरिंग इज पॉज्ड करके आ रहा है। एक मिनट, अभी हो रहा है क्या? Has नहीं सर, स्टार्टेड स्क्रीन शेयरिंग, दैट मैसेज इज ऑन आवर स्क्रीन। डॉक्टर गणेश हेगड़े हैज स्टार्टेड स्क्रीन शेयरिंग, दैट इज नॉट सीन। आ जाएगा क्योंकि एनिमेशन है, इसी के लिए थोड़ा समय लगेगा। शुक्ला जी आ रहा है क्या? नहीं सर, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा है सर, नहीं आ रहा है। अभी नहीं सर, शुक्ला सर, सर आप क्या पार्टिसिपेंट में मैडम को अलाउ कर सकते हैं स्क्रीन शेयरिंग अपने होस्ट एंड से? बस वही मैं देख रहा हूँ सर, होस्ट एंड पर आपके पास फैसिलिटी होगी, आप उनको अलाउ कर दीजिएगा फॉर स्क्रीन शेयरिंग। Allow host to screen share. Yes, sir. धन्यवाद, नमस्कार। सबसे पहले मैं ऑर्गेनाइजर्स को और मेरे सीनियर कलीग डॉक्टर गणेश सर को धन्यवाद कहती हूँ, उन्होंने पहले से ही रूपरेखा बना दी है तो हमारे लिए थोड़ा आसान हो जाएगा आगे की चीजों को समझना। नेक्स्ट स्लाइड सर। तो व्हाट इज लर्निंग, व्हाट इज एजुकेशन? एक्चुअली एजुकेशन इज अबाउट द कंसेप्चुअल चेंज, इट इज नॉट जस्ट द एक्विजिशन ऑफ इंफॉर्मेशन। मतलब एजुकेशन में ये नहीं है कि हम सिर्फ इंफॉर्मेशन को लेते जाएं पर उसका कोई उपयोग ना कर पाए, उसमें कुछ क्रिएटिविटी ना हो, कुछ नया ना हो। तो बेसिकली इट इज लर्निंग एंड इट इज अ कंटिन्यूअस लर्निंग, लाइफ लॉन्ग लर्निंग। सो सर नेक्स्ट स्लाइड प्लीज।
Vinita? हाँ सर, नेक्स्ट स्लाइड सर. हाँ, तो जैसे कि मैंने यहाँ पर बताया है कि अगर हम कुछ कुछ चीज सुनते हैं, इफ आई हियर आई फॉरगेट, इफ आई सी आई रिमेम्बर, बट व्हेन आई डू आई अंडरस्टैंड. तो यहाँ पर बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जब एजुकेशन का जो तरीका है उसमें प्रैक्टिकल अप्रोच होनी चाहिए, प्रैग्मेटिक अप्रोच होनी चाहिए व्हेन स्टूडेंट, बेसिकली फ्रॉम स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू, बट अदरवाइज फॉर एवरीबडी. जब हम कोई चीज करते हैं तो हम उसे समझते हैं अच्छे से और उसे लाइफ लॉन्ग याद रखते हैं. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट विच शुड बी देयर इन एजुकेशन. वी शुड डू एंड अंडरस्टैंड, एंड आई थिंक दिस इज इक्वली इंपॉर्टेंट इफ यू वॉन्ट टू हैव स्किल बेस्ड एजुकेशन इन अवर इंडिया. बिकॉज इफ यू सी चाइना एंड अदर कंट्रीज, दोज वेयर देयर एट द पार विथ अस इनिशियली. तो अगर आप 20 से 30 साल पहले देखेंगे चाइना और इंडिया को, तो बहुत ज्यादा अंतर नहीं था, लेकिन आज की रेट में बहुत अंतर हो गया है. COVID-19 को छोड़ दीजिए, उसकी वजह से सभी परेशान है, बट अदरवाइज वहां पर स्किल्ड बेस्ड लर्निंग पे बहुत एम्फसाइज किया गया है. दे हैव एम्फसाइज्ड अ लॉट ऑन स्किल बेस्ड लर्निंग एंड वी शुड अंडरस्टैंड फ्रॉम दैट हमारे स्टूडेंट्स को तरीके का स्किल बेस्ड लर्निंग मिलना चाहिए. तो उसके लिए हमें एजुकेशन को थ्योरी बेस्ड नहीं बनाना है, उसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करना है. प्रैग्मेटिक अप्रोच हमारा होना चाहिए ताकि स्टूडेंट्स सीखें और उसको करें. नेक्स्ट स्लाइड सर. हाँ, तो इस चीज को मैंने यहाँ पर, इस तरीके के साइंटिफिक स्टडीज भी हुए हैं, तो हमारे पास साइंटिफिक रिजल्ट्स भी हैं, उसके थ्रू समझाने की कोशिश भी की है. जैसे आप देख सकते हैं कि अगर लेक्चर चल रहा है तो एक स्टूडेंट जो है उसका जो ग्रास्पिंग एबिलिटी होगा वो सिर्फ 5% होगा. अगर वो रीड करता है तो 10% होगा. ऑडियो विजुअल है तो 20% होगा. डेमोन्स्ट्रेशन अगर आप करते हैं किसी भी प्रैक्टिकल का या किसी भी थ्योरी का, तो उसको 30% उसकी मेमोरी उसको एब्जॉर्ब करती है. डिस्कशन में अगर वो चीज लाई जाती है, ग्रुप डिस्कशन किया जाता है या किसी तरीके का लेक्चर स्टूडेंट देते हैं, थोड़ा सा शॉर्ट टॉक देते हैं, तो वो 50% उस चीज को और अलग तरीके से सोचते हैं, दिमाग में रख पाते हैं. प्रैक्टिस बाय डूइंग 75%. और अगर स्टूडेंट टीच करते हैं, दूसरे स्टूडेंट्स को समझाते हैं या क्लास में इस तरीके के हम कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो वो चीजें जो भी हम चाहते हैं स्टूडेंट को एजुकेशन देना चाहते हैं, वो 90% उनकी मेमोरी में रहता है. तो इसीलिए ये नॉट ओनली कि हम अपने चारों तरफ जो ग्लोबली हो रहा है उससे समझें, बट ऑल्सो फ्रॉम साइंटिफिक स्टडीज ऑल्सो इट हैज बीन प्रूव कि आपका जो मेथडोलॉजी ऑफ टीचिंग है वो स्टूडेंट सेंट्रिक होना चाहिए और इस तरह से होना चाहिए कि स्टूडेंट शुड गेट सेटिस्फाइड. तो ये बहुत इम्पोर्टेंट. प्लीज. हाँ, तो इस आज के प्रेजेंटेशन में हम कुछ इस तरह की चीजों को डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ जो हमारा स्टूडेंट प्रोग्रेशन है, स्टूडेंट सपोर्ट एंड प्रोग्रेशन है, उस पर भी बात करेंगे. लेकिन हम ये जो भी गैप है एजुकेशन में, जो टीचर देना चाहता है स्टूडेंट को और स्टूडेंट को आफ्टर एजुकेशन, आफ्टर ग्रेजुएशन, आफ्टर पोस्ट ग्रेजुएशन मिलना चाहिए, तो उसमें जो गैप है वो कहाँ है और हाउ वी कैन ब्रिज दिस गैप एंड हाउ मेंटरिंग और एनी अदर थिंग कैन प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल. तो इसके साथ ये सब चीजों को हम अपने प्रेजेंटेशन में, आज के प्रेजेंटेशन में कवर करने की कोशिश करूंगी. नेक्स्ट स्लाइड सर. तो प्रेजेंट सिनारियो क्या है, क्योंकि हम स्टूडेंट की बात कर रहे हैं तो मेरा इम्फोसिस स्टूडेंट पर ही होगा. प्रेजेंट सिनारियो में स्टूडेंट के लिए सॉफ्ट स्किल डेवलपमेंट में सिलेबस में कोई रूम नहीं है. नो रूम फॉर सॉफ्ट स्किल डेवलपमेंट इन सिलेबस. इसको हमको ध्यान देना है, इसको हमको फोकस करना है. हमारा जो एग्जाम सिस्टम है वो बहुत मेमोरी बेस्ड है, मतलब स्टूडेंट रट लेते हैं और उसके बाद वो जाकर एग्जाम में लिख लेते हैं, लेकिन एक महीने बाद, दो महीने बाद आप उनसे वही कॉन्सेप्चुअल चीजें पूछेंगे. न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ है, उन्होंने रट लिया है कि भाई न्यूटन का फर्स्ट लॉ ये होता है, बट प्रैक्टिकली उसका क्या महत्व है वो समझा नहीं पाएंगे. जो एटीट्यूड है स्टूडेंट का वो बहुत कॉपी पेस्ट हो गया है. अगर आप कोई प्रोजेक्ट देते हैं तो वो गूगल में से उस चीजें निकाल के कॉपी पेस्ट करके आपको दे देते हैं, तो कोई क्रिएटिविटी, थिंकिंग पैटर्न वो सब डेवलप नहीं हो पा रहा है. साथ ही साथ इन सब इस तरह की एजुकेशन की वजह से जो एम्प्लॉयबिलिटी है, जो स्टूडेंट है हमारे, वो एम्प्लॉयबल नहीं है. बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि डिग्रीज लेने के बावजूद भी अनएम्प्लॉयड रहते हैं. दे डोंट स्टेबल जॉब्स एज पर देयर कैरियर. तो ये सारी चीजें हमें एड्रेस करनी होगी, ये बहुत जरूरी है. और उसी के बाद हम कह सकते हैं कि भाई स्टूडेंट का प्रोग्रेशन हो रहा है,
वो या फिर वो एम्प्लॉयबल हो रहे हैं, तो इन चीजों का एड्रेस बहुत इम्पोर्टेंट है. नेक्स्ट स्लाइड सर. हाँ, तो क्या कर सकते हैं हम? तो पहला तो हमें स्किल, जैसे मैंने आपको बताया, स्किल बेस्ड एजुकेशन पर बहुत ध्यान देना होगा. कई बार अफिलिएटेड कॉलेजेस हैं ये सवाल पूछ सकते हैं कि मैडम सिलेबस तो जो भी है वो यूनिवर्सिटी से डिसाइड होता है, तो उसमें हमारा रोल क्या है? तो मैं ये कहना चाहूंगी कि एज अ टीचर आप अपने क्लासरूम में भी, तो आपको सिर्फ सिलेबस कवर नहीं करना है. सबसे पहले ये मेंटेलिटी हमको चेंज कर देनी है कि हमें सिलेबस कवर करना है, हमें सब्जेक्ट पढ़ाना है. ये एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है. और टीचर के अंदर भी ये स्किल्स, मतलब उनको क्रिएटिविटी, थोड़ा सा होमवर्क ज्यादा करना पड़ सकता है, लेकिन बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट होगा अगर आप अपने स्टूडेंट को किसी अच्छी पोजिशन में देखना चाहते हैं अपने कंट्री को. इम्पॉर्टेंट चीज होगा कि हमें वैल्यू एडेड कोर्सेज, जैसे सर ने बताया है, या एड ऑन कोर्सेज हैं, या सर्टिफिकेट डिप्लोमा प्रोग्राम, जो कि आप अपने अफिलिएटेड कॉलेज होने के बावजूद आप अपने, आपको फ्रीडम होती है उनको ऑफर करने के लिए, तो वो आप स्टूडेंट को ऑफर कर सकते हैं इन एडिशन टू द रेगुलर प्रोग्राम. फिर एम्प्लॉयमेंट, फाइनली एक स्टूडेंट का मोटिव या तो वो हायर एजुकेशन के थ्रू जाए या फिर उसको एक अच्छा एम्प्लॉयमेंट फाइनली. तो एम्प्लॉयमेंट तभी अच्छा होगा जब स्टूडेंट में एक अच्छा स्किल सेट होगा, टेक्निकली वो सब्जेक्ट का नॉलेज उसमें अच्छा होगा, और कॉन्फिडेंस लेवल्स उसके हाई होंगे. ओवरऑल उसकी जो पर्सनालिटी है और जो प्रोफाइल है वो हमको करना है. ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पर. मिस्टर सर, नेक्स्ट स्लाइड सर. हाँ, तो क्या हम कर सकते हैं? जो एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम है हमारा पेडागॉजी में, एग्जाम ओरिएंटेड जो हमारा एटीट्यूड है उसको हमें चेंज करना है. इसको एजुकेशन प्रोसेस चेंज कर सकते हैं. टीचिंग, जैसे मैंने बताया, इट शुड नॉट बी लिमिटेड टू सिलेबस ओनली, वी शुड टीच रादर. वन वे टीचिंग नहीं होना चाहिए कि क्लास में जाने के बाद मतलब स्टूडेंट को समझा दिए, पर इंटरेक्टिव टीचिंग होना चाहिए जिसमें स्टूडेंट हमसे क्वेश्चन आंसर कर सकें, वो अपने आइडियाज हमारे साथ शेयर कर सके. मतलब गलत हो या सही, प्रश्न कभी गलत नहीं होता है. कोई भी क्वेश्चन अगर वो उनके दिमाग में आता है तो वो हमसे शेयर कर सके. तो इस तरीके की ये जो है टेक्निक्स हम कर सकते हैं जिसमें हम स्टूडेंट को थिंकिंग पैटर्न डेवलप कर सकते हैं, उनको ग्रुप डिस्कशन में इन्वॉल्व कर सकते हैं, और कुछ से हम केस स्टडीज दे सकते हैं, कुछ सिचुएशन एनालिसिस टाइप का स्टडीज उनको दे सकते हैं, सर्च या असाइनमेंट में हम उनको इन्वॉल्व कर सकते हैं. तो हम स्टूडेंट को एक तरह का ओवरऑल सपोर्ट फ्रॉम द बिगिनिंग, जब वो ज्वाइन करते हैं कोई भी इंस्टीट्यूशन, तो वहाँ से हम को शुरू कर सकते हैं. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. तो ब्रिजिंग द गैप, जैसे मैंने कि अभी पिछली स्लाइड में बताया है, वही सारी चीज़ें हैं यहाँ डिटेल में, कि आप केस स्टडीज कीजिए, सेमिनार कीजिए, प्रेजेंटेशन कीजिए, शॉर्ट टर्म कोर्स ऑफर कीजिए, वैल्यू एडिशन दीजिए, ट्रेनिंग दीजिए. एल्युमिनाई का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि एक बार एल्युमिनाई बाहर चले जाते हैं तो इंडस्ट्री में उनको रियल हैंड ऑन एक्सपीरियंस और एक्सपोजर मिलता है. तो वही, जैसे कि हम TLC की बात करें, थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी की, या हम न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस NMR की बात करें, तो जब हम थ्योरी पढ़ते हैं तो वो बहुत अलग होती है, लेकिन जब हमको एक्चुअली एक्सपेरिमेंट करना होता है, इंस्ट्रूमेंट को यूज करना होता है, तो वहाँ पर बहुत अलग एक्सपोजर होता है. तो ये बहुत जरूरी है कि आपके स्टूडेंट्स को जो भी आप पढ़ा रहे हैं, थोड़ा थोड़ा आप इंडस्ट्रीज, जो आपके पास छोटी मोटी इंडस्ट्रीज हैं, उनके साथ आप थोड़ा सा किसी तरीके का कोलैबोरेशन या MOU टाइप का आप बना के रखिए, ताकि आपके स्टूडेंट एटलीस्ट जाके उन टेक्निक्स को समझ सकें कि एक्चुअली ये कैसा होता है, ताकि उनके दिमाग में एक इमेज बने और वो उस चीज में कुछ अच्छा या बेहतर कर सके. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. इस तरीके से हम जो गैप है उसको ब्रिज कर सकते हैं. ये मैं मानती हूँ कि इसमें आपको एक्स्ट्रा एफर्ट देने होंगे. तो एक्स्ट्रा एफर्ट देने के बाद मुझे लगता है एक बार सिस्टम सेट हो जाता है तो वो आगे चल के बहुत इजी हो. नेक्स्ट स्लाइड. तो ये जैसे मैंने बताया कि आपको सजेस्ट करना चाहूंगी कि आप अपने स्टूडेंट को सिर्फ सिलेबस की किताबें ही पढ़ना ही है उनको, दैट इज अ रेगुलर रूटीन पार्ट ऑफ व्हाट दे आर डूइंग, बट यू शुड ऑल्सो एनकरेज देम टू रीड अदर काइंड ऑफ मोटिवेशनल बुक्स, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट बुक, मैनेजमेंट रिलेटेड बुक्स. तो उससे उनका ओवरऑल जो डेवलपमेंट है वो होगा. तो बहुत कुछ अच्छी अच्छी किताबें हैं, और आज की डेट में जो ICT का एरा है, इसमें आपको सारी चीजें एट द क्लिक ऑफ द माउस अवेलेबल है. और उसका बहुत बेहतर एग्जाम्पल है कि हमारा आपका कॉल का वेबिनार कर रहा है. तो
everything is available. The only thing is that at their age, motivation and empowerment is very important. So, जो चीजें हमने आज की डेट में इस एज में हम या इस पर्टिकुलर पोजिशन में जाके हम सीख रहे हैं, अगर हम बचपन में ये इस तरीके की हैबिट्स इनकलकेट करें तो डेफिनेटली इट विल हेल्प देम इन ओवरऑल, जैसे कि गणेश सर ने बताया था, होलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ स्टूडेंट, इसमें बहुत हेल्प करेगी. तो हमको सिर्फ सजेस्ट करना है स्टूडेंट्स के लिए. मुझे ऐसा लगता है आज भी हमारे इंडिया में जो है वो भगवान के समान माना जाता है, तो उनकी कही हुई बातों का प्रभाव जो है वो स्टूडेंट पे बहुत होता है. इस तरीके से आप उनको अलग अलग एरियाज में भी मोटिवेट करें. नेक्स्ट स्लाइड सर. तो मेंटरिंग, जिसको मैं कहना चाह रही थी, मेंटरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है. मेंटरिंग शुड नॉट बी फॉर्मल कि आपने स्टूडेंट का अटेंडेंस रिकॉर्ड बनाया है और उनका सेमिस्टर वाइज उनका जो भी रिजल्ट आया है उसको आपने कंपाइल कर लिया है, और जो स्टूडेंट का अटेंडेंस अच्छा है उनके पेरेंट्स से आपने बात कर लिया है. तो मेंटरिंग शुड नॉट स्टॉप देयर ओनली. मतलब ये इट कैन बी इनफॉर्मल, इट कैन बी पीयर मेंटरिंग, एनी काइंड ऑफ मेंटरिंग. मेंटरिंग का मतलब है कि आपको अपने स्टूडेंट को एम्पावर करना है, उसको एनकरेज करना है. तो इस तरीके से एनकरेज करना है कि वो उसका जो ग्रोथ है, जो ग्रोथ पैटर्न है वो बहुत अच्छा हो, और जो भी सब्जेक्ट वो पढ़ रहा है उसका एक्सपेरिमेंटल, उसका प्रैग्मेटिक अप्रोच हो, ताकि जो क्रिएटिविटी है, मतलब आपका जो स्टूडेंट है ओवरऑल एम्प्लॉयबल होना चाहिए. ये मेंटरिंग इसमें बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकती है. साथ ही साथ पर्सनल काउंसलिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि अलग अलग बैकग्राउंड से स्टूडेंट्स होते हैं, अलग अलग प्रॉब्लम्स होते हैं, तो उसमें भी ये मेंटरिंग बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकती है. नेक्स्ट स्लाइड सर. तो ये नेक्स्ट स्लाइड, ये मैंने ऑलरेडी कवर कर लिया है. मेंटरिंग में बस मैं ये कहना चाहूंगी कि आपको सिर्फ ये नहीं है कि हमें सिर्फ बोलना है, बल्कि हमें स्टूडेंट्स को सुनना भी है, उनकी प्रॉब्लम को समझना भी है. अब आज की रेट में हम अपने एजुकेशन सिस्टम की बात करते हैं, तो पहले की तुलना में हमने बहुत, यस इट इज वेरी मच डेवलप्ड एंड वी हैव डन लॉट्स ऑफ एफर्ट इंक्लूडिंग हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट और सेकेंडरी और प्राइमरी. जो असेसमेंट सिस्टम है वो बहुत ज्यादा बेस्ड है कि हम सिर्फ ये मानते हैं कि स्टूडेंट एग्जाम जिसने सबसे ज्यादा स्कोर किया है दैट स्टूडेंट विल ओनली बी हैविंग अ वेरी गुड फ्यूचर, वो ठीक नहीं है, क्योंकि हर स्टूडेंट का अपना एक अलग कैपेबिलिटीज होता है. जैसे कि आप इस पर्टिकुलर साइड में देख रहे हैं कि यहाँ पर जो फेयर सिलेक्शन जो टीचर है वो कह रहा है कि आप सभी को एक ही तरीके का टेस्ट पास करना है, एंड द टेस्ट इज टू क्लाइंब द ट्री. टू क्लाइंब द ट्री for monkey or some other animal, but it is not good for if you expect it from other fish or somebody else. So सबका अपना एक अलग caliber होता है, capacity होता है, और एक I would say कि it is their own unique properties. तो उसको हमको समझ के उस दिशा में उनको आगे बढ़ाना है, वो बहुत important है. Sir, next slide please. Next sir. तो एजुकेशन जो है वो किस लिए है? तो एजुकेशन जो है वो ओवरऑल स्टूडेंट के डेवलपमेंट के लिए है. फाइनली स्टूडेंट जिस पर्पस के लिए एनरोल करता है अपने आप को, वो पर्पस शुड गेट अचीव्ड, दैट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट. तो फाइनली स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो इसको हम आगे की स्लाइड में और समझेंगे, और इसमें नैक ने किस तरीके से कॉन्ट्रीब्यूट किया है उसको भी समझेंगे. इस स्लाइड में आप देख सकते हैं कि स्टूडेंट का जो मोटिव है वो सिर्फ डिग्री लेने का नहीं होना चाहिए, कि आई हैव गॉट बैचलर डिग्री बिग डील और आई हैव गॉट मास्टर डिग्री इट इज बिगर डील. तो सिर्फ डिग्री इज अ इम्पॉर्टेंट पार्ट, बट इट शुड नॉट बी कि सिर्फ डिग्री लेने के लिए हमारा मोटिव होना चाहिए. हमारा जो मोटिव होना चाहिए वो नॉलेज और स्किल्स को गेन करने के लिए होना चाहिए. नेक्स्ट स्लाइड सर. तो इसमें इस पर्टिकुलर पिक्चर में आप देखते हैं कि एक स्टूडेंट है वो इंटरव्यू के लिए जाता है, बहुत उसका अच्छा, बहुत ही हैज स्कोर्ड वेरी गुड एंड आई अप्रिशिएट सच स्टूडेंट्स. तो उसको जब इंटरव्यूअर पूछता है कि आपका रियल वर्ल्ड स्किल्स क्या है आपके पास, तो वो बोलता है आई कैन गिव टेस्ट. क्योंकि हमने जो अपना एजुकेशन सिस्टम बनाया है वो टेस्ट ओरिएंटेड बनाया है. एग्जाम दो, एग्जाम में आपने कितना स्कोर किया उसके हिसाब से, ओके यू हैव स्कोर 90%, यू विल मार्क कार्ड, तो मेरी ड्यूटी खत्म हो गई. वो नहीं होना चाहिए. उसको एग्जाम इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द ओवरऑल एजुकेशन प्रोसेस, बिकॉज यू कैन डिफाइन द स्टूडेंट कॉम्पिटेबिलिटी. यस इट इज इंपॉर्टेंट, बट अपार्ट फ्रॉम दैट दे शुड ऑल्सो हैव सम रियल वर्ल्ड स्किल्स टू सर्वाइव इन द एक्चुअल वर्ल्ड. क्योंकि आप सब लोग
जो यहाँ पर हैं, मुझे लगता है अधिकतर लोग प्रोफेसर हैं, एकेडमिशियंस हैं, एडमिनिस्ट्रेटर हैं, तो हमें ये भी पता है कि थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल अप्रोच भी बहुत मैटर करती है, क्योंकि रियल लाइफ में जो प्रॉब्लम्स होती है वो जो हमने पढ़ी है वैसी नहीं है. नेक्स्ट स्लाइड सर, तो आप चेंज करते जाइए सर स्लाइड दो दो मिनट में. तो मतलब ये इसीलिए मैं ये कहना चाहूंगी कि ये सिर्फ स्कोर गेन करने की बात नहीं है. सिर्फ टेस्ट में मुझे अगर अच्छा स्कोर मिल गया, एग्जाम में अच्छा स्कोर मिल गया, वो उतने तक सीमित हमारी एजुकेशन नहीं होनी चाहिए. नेक्स्ट सर. हाँ, तो ये सेम चीज मैं आपको बता रही थी कि जो डिग्रीज हैं, और डिग्री तो हम बहुत सारे स्टूडेंट बहुत डिग्री हर साल बैचलर मास्टर पीएचडी बहुत सारा डिग्रीज लेके जाते हैं, बट स्टिल दे गेट एंटर इनटू एन अनएम्प्लॉयमेंट गेट, कि वहां जाके हमारे कितने स्टूडेंट एम्प्लॉयबल हैं वो बड़ा प्रॉब्लम है. और कई बार ये होता है कि हमें लगता है कि आई एम श्योर माय लेक्चर हैज मेड यू थिंक, लेकिन आप देख सकते हैं कि व्हाट इज द स्टेटस ऑफ स्टूडेंट. Either they are finding it very boring, or they are not interested, or some are the other problem. So how to make it creative, how to make it interesting? तो उसमें थोड़ा सा जो contribution है वो teachers का भी यहाँ पर रहेगा, कि student को जैसे सर ने बताया था कि best teacher वो है जो अपने student को अपने बच्चों से भी ज़्यादा वो करता है, affection है, और उसकी growth के लिए वो हमेशा constantly is thinking. So that is very important part here. Slide sir. तो यही पर मतलब मैं ये बताना चाहूंगी कि ना सिर्फ टेक्निकल स्किल बल्कि सोशल स्किल भी बहुत इंपॉर्टेंट है. तो आपकी सीवी में सब कुछ लिखा है, लेकिन अगर आप जाकर इंटरव्यूअर के सामने अपने आप को प्रेजेंट ही नहीं कर पा रहे हैं ठीक से, या आप अगर किसी ऑफिस में काम कर रहे हैं और आपका आप किसी से सोशली इन्वॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, या लोगों के साथ अपनी व्यूज नहीं रख पा रहे हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं एक तरीके से फेल्योर माना जाएगा, क्योंकि इसका मतलब है कि लैक ऑफ कॉन्फिडेंस है या कुछ और चीजें हैं. तो मतलब ओवरऑल डेवलपमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है जब हम स्टूडेंट की बात करते हैं यहाँ पर. तो नेक्स्ट सर, तो दिस इज व्हाट जब स्टूडेंट एंटर करता है एक इंस्टीट्यूशन में, तो स्टूडेंट को आई डोंट थिंक सो दे माइट बी नोइंग मच, क्योंकि उनका तो सिर्फ ये होता है उस समय कि मुझे सिर्फ MBA करना है या मुझे IAS क्लियर करना है या जो भी उनको डिग्री चाहिए होती है, बट दे विल नॉट बी हैविंग ऑल दिस आइडियाज. ये आइडियाज, ये सारा अप्रोच, ये सारी चीजें हमें ज्यादा पता होती हैं, बिकॉज वी हैव क्रॉस्ड दैट फेस. और आज भी हमें लगता है कि शायद उस समय, मुझे लगता होगा कि आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो सोचते होंगे कि व्हेन आई वाज डूइंग माय ग्रेजुएशन और व्हेन आई वाज डूइंग माय पोस्ट ग्रेजुएशन और PhD, इफ आई वुड हैव गॉट सच एन अपॉर्चुनिटी एंड सच एन इंफॉर्मेशन, देन आई वुड हैव डन बेटर. जैसे मुझे लगता है कि आज की डेट में YouTube में या Google में इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा अवेलेबल है, लेकिन जब हम लोग PhD कर रहे थे या MSc कर रहे थे तब उतना इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं था. तो शायद अगर हमें उस समय इतना इंफॉर्मेशन मिला होता तो वी वुड हैव डन बेटर. तो इस तरीके से हम हमेशा पास्ट में हम समझते हैं चीजों को कि हाँ उस समय अगर ऐसा होता तो हम ये कर सकते थे. तो बिकॉज वी हैव क्रॉस्ड दैट स्टेज, तो वी अंडरस्टैंड बेटर देन देम. पर क्रिएटिविटी और थिंकिंग पैटर्न उनका बहुत अच्छा होता है, तो इन दोनों चीजों का उपयोग करके एक्सपीरियंस प्लस यूथ में तो बहुत एनर्जी भी होता है, जो दे आर वेरी डायनेमिक एनर्जेटिक, तो उन सब चीजों का हम यूज करके बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं होलिस्टिकली एज एन इंस्टीट्यूशन. तो स्टूडेंट जो सेटिस्फेक्शन है इसको मैं आगे के 4 पॉइंट में समझाऊंगी. नेक्स्ट स्लाइड सर. हाँ, एकेडमिक एडवाइजिंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर. कैंपस लाइफ में जब स्टूडेंट रहता है तो उसको बहुत सारी चीजें जो होती है वो अनरिटन होती है, मतलब हर चीज आपको किताब में नहीं मिलेगी. तो कैंपस लाइफ में जब स्टूडेंट रहते हैं तो उनको सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, सेल्फ रिलायंस, ऑल दोज थिंग्स दे लर्न, नेटवर्किंग, सोशल टेक्निक्स. तो कैंपस लाइफ बहुत इंपॉर्टेंट होती है उनके लिए. लर्निंग एक्सपीरियंसेस जो भी वो सीखते हैं अपना डे टू डे लाइफ में, स्टूडेंट लाइफ में इंटरेक्ट करते हैं जब अपने टीचर्स के साथ, एडमिनिस्ट्रेशन के साथ. फिर स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज जो कि एक इंस्टीट्यूशन स्टूडेंट को प्रोवाइड करता है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है. और फाइनली सेफ्टी और सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है. नेक्स्ट स्लाइड सर. तो इसके बाद अब मैं अपना नेक के थोड़ा सा प्रोसेस को समझाना चाहूंगी, जैसा कि रिक्वेस्ट भी किया गया था और कहा भी गया था कि थोड़ा सा नेक के प्रोसेस को भी हमें समझाना है. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आप जैसे एज एन इंस्टीट्यूशन आपने ये डिसाइड कर लिया है कि आपको नेक अक्रेडिटेशन के लिए आना है, तो सबसे पहले आपको रजिस्टर करवाना पड़ता है हमारे पोर्टल के थ्रू. रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको पहली जो इन्फॉर्मेशन होती है, पहली जो प्रोसेस होती है वो होती है IIQA. आपको IIQA भरनी होती है और IIQA में आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन देनी होती है
कि आपके यहाँ कितने स्टूडेंट हैं, कितने टीचर्स हैं और आपके यहाँ कौन कौन से प्रोग्राम आप रन कर रहे हैं, वो सारी डिटेल आप जब दे देते हैं तो आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है। आपका IIQA मान लीजिए अप्रूव हो जाता है तो आपको सेल्फ स्टडी रिपोर्ट, जिसको कि SSR कहते हैं, वो भरनी होती है। सेल्फ स्टडी रिपोर्ट भरने के लिए हम आपको 45 दिनों का समय देते हैं, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि अभी जो पूरा प्रोसेस है वो ICT इनेबल्ड है, तो आप इसमें हम ऑनलाइन ऑफलाइन सबमिशन कुछ एक्सेप्ट नहीं करते हैं, ईमेल सबमिशन भी कुछ एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो जब आप अपना सेल्फ स्टडी रिपोर्ट भरते हैं, 45 दिनों का ही समय होता है, बहुत सारी मैट्रिक्स होती हैं, उसमें क्वालिटेटिव मैट्रिक्स होती हैं, क्वांटिटेटिव मैट्रिक्स होती है, तो 45 दिनों का समय उसके लिए सफिशियंट बिल्कुल नहीं है। इसलिए हम आपसे ये निवेदन करते हैं कि जब आप NAC में आने का सोच रहे हैं उसके पहले ही आप सेल्फ स्टडी रिपोर्ट के फॉर्मेट जो कि अवेलेबल है NAC की वेबसाइट पे, उसको डाउनलोड कर लीजिए और उसको भरकर पहले से ही आप एडवांस में रेडी रख लीजिए। और जब आपका पोर्टल ओपन होता है SSR भरने के लिए, तो सारा डेटा आप उसमें पहले से ही जो लिखा हुआ है उसको आप कॉपी पेस्ट करके फिल कर सकते हैं। तो सेल्फ स्टडी रिपोर्ट भरने के बाद आपका दो प्रोसेस शुरू होता है, एक होता है आपका डेटा वैलिडेशन एंड वेरिफिकेशन जिसको DVV कहते हैं, और दूसरा होता है आपका स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे जिसको कि मैं आगे की स्लाइड में समझाऊंगी। DVV आपका जो होता है, वहां पर आपने जो भी डेटा दिया है वो सब वेरीफाई किया जाता है, आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं उसके बिहाफ पर, उसके बेसिस पर, और अगर कोई डिस्क्रिपेंसी होती है, कोई डाउट्स होते हैं तो आपको क्लेरिफिकेशन भी पूछा जाता है। और आपका एक बार ये जो पूरी प्रोसेस होती है वो एक महीने की होती है, और इंस्टीट्यूशन को 15 दिनों का समय दिया जाता है अगर कोई डाउट्स हैं उसको क्लेरिफाई करने के लिए। जैसे ही आपका DVV कंप्लीट हो जाता है, आपका एक स्कोर जनरेट होता है जिसको हम प्री क्वालिफिकेशन स्कोर कहते हैं, और वो स्कोर अगर 30% पहले था, अभी 25% हो गया है, तो 25% से आप ज्यादा स्कोर कर लेते हैं तो आप पास हो जाते हैं प्री क्वालिफिकेशन में, और आपका पीयर टीम विजिट होता है। पीयर टीम विजिट में आपका जो भी है, पीयर टीम जो है वो आपका सिर्फ क्वालिटेटिव मैट्रिक को देखती है, और क्वांटिटेटिव मैट्रिक जो है वो उसका स्कोरिंग जो है वो DVV के बेसिस पे होता है। फाइनली QNM और QLM का स्कोर क्लब होके आपका CGPA जनरेट होता है, और CGPA के हिसाब से आपका ग्रेड जनरेट होता है। तो इस तरीके से हमारी पूरी प्रोसेस है, और इसमें इंपॉर्टेंट दो चीजें हैं, एक तो DVV है और एक स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे है। क्योंकि आज का प्रेजेंटेशन जो है वो स्टूडेंट सपोर्ट और प्रोग्रेशन के बारे में है, तो मैं अपना ध्यान जो है वो स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे की तरफ ज्यादा दूंगी। नेक्स्ट स्लाइड सर। हाँ, तो जैसे कि आपको पहले ही गणेश सर ने समझा दिया है कि ये हमारे 7 क्राइटेरिया हैं, इन्हीं 7 क्राइटेरिया के बेसिस पे की इंडिकेटर्स होंगे, मैट्रिक्स होंगी। तो इसमें हम 5th क्राइटेरिया की बात करेंगे, स्टूडेंट सपोर्ट एंड प्रोग्रेशन, जो कि स्टूडेंट्स के संबंधित डिटेल्स इसमें पूछी गई हैं, और इसमें बहुत सारी क्वालिटेटिव मैट्रिक्स हैं, बहुत सारी क्वांटिटेटिव मैट्रिक्स हैं, उनकी जानकारी आपको देनी होगी। नेक्स्ट स्लाइड सर। तो इस तरीके से हमारा जो डिवीजन है, तो आप देख सकते हैं कि 5.1, 5.2, 5.3 और 5.4 जो है इसमें की इंडिकेटर है। पहला की इंडिकेटर है स्टूडेंट सपोर्ट, दूसरा है स्टूडेंट प्रोग्रेशन, तीसरा है स्टूडेंट पार्टिसिपेशन एंड एक्टिविटी, और चौथा है एल्युमिनी एंगेजमेंट। तो इसके हिसाब से हमने यहाँ पर अलग अलग इनके वेटेजेस हैं, और टोटल वेटेज जो है वो 100 है, और अलग अलग तरह के इंस्टीट्यूशन के लिए जो वेटेजेस है वो वेरी भी होते हैं। नेक्स्ट स्लाइड सर। हाँ, तो 5.1 जो पहला की इंडिकेटर है स्टूडेंट सपोर्ट, इसमें ये 3 मैट्रिक आपको दी गई है जिसको मैं पढ़ूंगी। एवरेज परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट बेनिफिटेड फ्रॉम स्कॉलरशिप एंड फ्रीशिप, तो मतलब ऐसे स्टूडेंट की संख्या आपको देनी है यहाँ पर जो कि स्कॉलरशिप या फ्रीशिप से गवर्नमेंट के द्वारा उनको ये स्कॉलरशिप या फ्रीशिप मिली है। तो मान लीजिए आपके संस्थान में ऐसे 500 स्टूडेंट हैं जिनको इस कैटेगरी में फ्रीशिप या स्कॉलरशिप मिली है, तो उन 500 स्टूडेंट की संख्या, उनके नाम, उनके एनरोलमेंट ID, ये सारी डिटेल आपको देनी होगी। इसके लिए हमने डेटा टेम्पलेट बनाई हुई है, तो जो भी क्वांटिटेटिव मैट्रिक है उसके लिए एक डेटा टेम्पलेट होगी। वो डेटा टेम्पलेट कुछ नहीं, एक एक्सेल शीट होती है जिसमें आपको जानकारी जो है वो रोज और कॉलम में भरनी होती है, और उसको हर मैट्रिक के साथ आपको अपलोड करते जाना है। तो पूरा प्रोसेस ICT इनेबल्ड है, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि जब आप डेटा या डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं तो जो भी आपका IQAC टीम है वो ICT से वेल वर्स्ड होना चाहिए, उनको पूरा ICT का जानकारी होना चाहिए। और फिर इसके बाद सारी क्वांटिटेटिव मैट्रिक्स के लिए, ऑलमोस्ट सारी क्वांटिटेटिव मैट्रिक्स के लिए हमने डेटा टेम्पलेट बनाई है, और वो सारी डेटा टेम्पलेट जो है वो NAC की वेबसाइट पे उपलब्ध है।
तो आप उनको डाउनलोड करके भर के पहले से ही रख लीजिए. जब आपका स्तर पोर्टल ओपन होता है तो आप साथ में उनको अपलोड करते जाइए. दूसरा इसी तरीके का प्रश्न है 5.2.2, जिसमें कि हम स्टूडेंट जो है वो फ्रीशिप और स्कॉलरशिप तो मिली है लेकिन नॉन गवर्नमेंट सोर्सेस से. पहले में हम गवर्नमेंट सोर्स की बात कर रहे हैं, दूसरे में नॉन गवर्नमेंट. तो अगर आपको कोई एनजीओ है या फिर कोई इस तरह की एजेंसी है, आपका कोई खुद का ही कोई वो है, ट्रस्ट है उसकी तरफ से, तो इस तरीके से अगर आपको कोई स्टूडेंट को किसी तरह का स्कॉलरशिप या फ्रीशिप मिला है तो उसकी जानकारी आपको स्लाइड में देनी है. फिर तीसरा जो प्रश्न है वो मल्टीपल चॉइस टाइप का प्रश्न है कि आप अपने स्टूडेंट को क्या क्या स्किल्स या क्या क्या इनिशिएटिव आपने लिए हैं उनकी स्किल्स को डेवलप करने के लिए. तो जैसे सॉफ्ट स्किल्स है या लैंग्वेज और कम्युनिकेशन स्किल है, लाइफ स्किल है और ICT स्किल्स है. तो ये सारी स्किल आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी स्टूडेंट को सीखने के लिए. तो अगर आपका इंस्टीट्यूशन इन सभी चीज़ों को कर रहा है तो आपको उससे संबंधित जानकारी देनी होगी. आपने ब्रोशर छपवाए होंगे, पैम्पलेट छपवाया होगा, इनकी एनुअल रिपोर्ट में भी इनकी कहीं ना कहीं आपने एंट्री की होगी, तो ये सारे डॉक्यूमेंट भी आपको उपलब्ध कराने होंगे. नेक्स्ट स्लाइड सर. अगला ये फिर मैंने एक उदाहरण लिया है. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एवरेज परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट बेनिफिटेड बाय स्कॉलरशिप एंड ट्रीशिप. तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं कि डेटा रिक्वायरमेंट में हमने डेटा टेम्पलेट लिखी है, तो डेटा टेम्पलेट को आपको लगाना है. परसेंटेज की बात है इसीलिए यहाँ पर आप जब डेटा भर देंगे, जैसे मान लीजिए आपने लिखा है कि 500 स्टूडेंट है, आपके पास कुल 2000 स्टूडेंट है और 2000 में से 500 स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको या तो स्कॉलरशिप या फ्रीशिप मिली है, तो ऑटोमेटिकली परसेंटेज कैलकुलेट हो जाएगा 500 डिवाइडेड बाई 2000 इंटू 100. तो 50,000 डिवाइडेड बाई 2000 करके आपका ऑलरेडी इसमें से एक स्कोर आ जाएगा कुछ 40% करके, और वो एवरेज परसेंटेज. तो ये सारा जो कैलकुलेशन है वो सिस्टम कंप्यूटर के द्वारा होगा. तो आपको कोई परसेंटेज कैलकुलेट करके नहीं देना है, आपको सिर्फ डेटा भरना है. डेटा भरने के बाद परसेंटेज ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा और वो आपको परसेंटेज रिस्पॉन्स में दिखेगा भी. तो इस तरीके से सारी मैट्रिक्स के लिए जहां पर फॉर्मूला है या परसेंटेज है वहां पर ऑटोमेटिक कैलकुलेशन होती है, आपको सिर्फ नंबर देना है. नंबर देते समय आपको ध्यान रखना है कि आपने कोई गलती तो नहीं की है, कोई रॉन्ग डेटा तो नहीं दिया है, क्योंकि एक बार जब आप डेटा दे देते हैं सेल्फ स्टडी रिपोर्ट के लिए तो उसको हम चेंज नहीं कर सकते. नेक्स्ट स्लाइड. फिर ये है क्राइटेरिया 5.2 जो कि स्टूडेंट प्रोग्रेशन की बात करता है. प्रोग्रेशन का मतलब है कि या तो स्टूडेंट आपका एक बार आपके स्टूडेंट को कोई डिग्री मिल जाती है तो उसके दो या तीन ही उसके ऑब्जेक्टिव होते हैं, या तो वो हायर एजुकेशन के लिए चला जाएगा या फिर वो कहीं किसी कंपनी में जॉब कर लेगा या फिर वो आउट ऑफ इंडिया या कोई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करेंगे. तो इसी को हम स्टूडेंट प्रोग्रेशन कहते हैं. तो यहाँ पर आपके जो भी स्टूडेंट है, जैसे पहला है कि एवरेज परसेंटेज ऑफ प्लेसमेंट ऑफ आउटगोइंग स्टूडेंट. तो जो स्टूडेंट आपके प्लेस हुए हैं, मान लीजिए आपके 500 स्टूडेंट थे आउटगोइंग और उसमें से 50 स्टूडेंट प्लेस हुए हैं, तो वहां पर आपको उन 50 स्टूडेंट की संख्या देनी है, उनके संबंधित जानकारी देनी है, वो कहाँ कहाँ पर प्लेस हुए हैं, डेटा टेम्पलेट अटैच करनी है, और साथ ही साथ उसमें आपको जो भी अपलोड डॉक्यूमेंट है, जैसे स्टूडेंट प्लेस हो गया तो उसका अपॉइंटमेंट है या इस तरीके की जो भी जानकारी है वो आपको यहाँ पर लगानी होगी. अगला प्रश्न है कि कितने स्टूडेंट जो है वो हायर एजुकेशन के लिए चले गए. तो मान लीजिए BSc आपके कॉलेज से स्टूडेंट ने किया और उसके बाद वो MSc या MA या कोई और प्रोग्राम ज्वाइन करता है, तो उसको हम कहेंगे प्रोग्रेसिंग टू हायर एजुकेशन. और वो ये भी हो सकता है कि स्टूडेंट आपके ही कॉलेज में हायर एजुकेशन PG के लिए ज्वाइन करे या किसी और कॉलेज में करे, तो उससे संबंधित यहाँ पर आपको जो भी जानकारी आपके पास अवेलेबल है उसको यहाँ पर आपको देना होगा. तीसरा प्रश्न है या मैट्रिक है, वो कहती है कि आपके यहाँ के कितने स्टूडेंट जो हैं वो या तो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन गेट नेट GRE TOEFL या सिविल सर्विसेज की जो एग्जामिनेशन है उसमें उन्होंने क्वालिफाई किया है. तो मान लीजिए आपके यहाँ 500 स्टूडेंट है और उसमें से कम 10 स्टूडेंट है जिन्होंने नेट क्लियर किया है या गेट क्लियर किया है, तो उनकी जानकारी और उनके सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ सकते हैं. तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जानकारी देनी होती है, वो बहुत आसान है अगर आप इसको अच्छे से समझ लेते हैं. नेक्स्ट स्लाइड सर. हाँ, अगली जो स्लाइड है, अगला जो की इंडिकेटर है, जैसे कि मैंने बताया 4 की इंडिकेटर है, तो अगला जो तीसरा की इंडिकेटर है इसमें वो है स्टूडेंट पार्टिसिपेशन एंड एक्टिविटी. तो किसी भी स्टूडेंट का सिर्फ पढ़ना ही मोटिव नहीं होना चाहिए जब वो ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करता है. तो जैसे हमने बताया कि स्टूडेंट का होलिस्टिक
डेवलपमेंट होना है तो उसको को करिकुलर और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज भी उसका उतना ही एक्टिव पार्टिसिपेशन होना चाहिए। तो इसके आधार पर हमने ये की इंडिकेटर बनाया है और इसमें आपको जैसे 5.3.1 में हम जो भी आपके स्टूडेंट है अगर उनको नेशनल लेवल में या यूनिवर्सिटी या स्टेट लेवल में या इंटरनेशनल लेवल में वो स्पोर्ट्स खेलते हैं या कोई कल्चरल एक्टिविटी में उन्होंने पार्टिसिपेट किया है और उनको कोई अवार्ड मिला है तो उसकी जानकारी आपको देनी होगी। मान लीजिए आपके स्टूडेंट्स जो हैं वो ओलंपिक में परफॉर्म करते हैं या फिर आपका नेशनल लेवल पे जो भी गेम्स होते हैं उसमें वो परफॉर्म कर रहे हैं या ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी के गेम्स होते हैं उसमें वो परफॉर्म कर रहे हैं या यूनिवर्सिटी लेवल पे अगर कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी है उसमें वो परफॉर्म कर रहे हैं लेकिन परफॉर्म करने के साथ उनको अवार्ड मिलना चाहिए। पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट यहाँ पर कंसिडर हम नहीं करते हैं। तो जो भी अवार्ड्स उनको मिले हैं उनकी जानकारी आपको देनी होगी, उनके सर्टिफिकेट्स आपको लगाने होंगे। इसी तरीके से जो अगला मेट्रिक है वो जिसे आप देख सकते हैं 5.3.2 में मैंने 500 वर्ड्स लिखे हैं। तो 500 वर्ड्स हम यहाँ पे लिख रहे हैं इसका मतलब ये एक क्वालिटेटिव मेट्रिक है। तो इसमें आपको जो डिटेल है वो डेटा नहीं देना है, नंबर देना है। यहाँ पर आपको जो भी जानकारी है वो राइटिंग में देनी है, 500 शब्दों में आपको विवरण लिखना है और इसके बाद इससे संबंधित जो भी असेसमेंट होगा वो पीयर टीम करेगी। तो आपको यहाँ पर बताना है कि आपने स्टूडेंट्स के एंगेजमेंट के लिए क्या क्या एक्टिविटीज ऑर्गेनाइज की हैं, स्टूडेंट का क्या रिप्रेजेंटेशन है एज एन स्टूडेंट काउंसिल, तो ये सारे डिटेल आपको लिखनी है और बाद में जब आपका पीयर टीम इंस्पेक्शन होगा तो वो इस संबंधित मेट्रिक को वेरीफाई करेंगे और अपना स्कोर देंगे। फिर तीसरा मेट्रिक है आपने कितने स्पोर्ट्स कल्चरल या इवेंट या कॉम्पिटिशन जो है वो स्टूडेंट के लिए ऑर्गेनाइज किया है और उसमें कितने स्टूडेंट ने किया है। मान लीजिए आपने कुछ 10 एक्टिविटीज डिफरेंट इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए हैं और उसमें आपके 5000 स्टूडेंट में से कम 200 स्टूडेंट पार्टिसिपेट किया है तो उनकी संख्या उनकी जानकारी इवेंट की रिपोर्ट आपको यहाँ पर अपलोड करना होगी। तो यहाँ पर जो भी संख्या आप देते हैं उसके साथ साथ आपको डेटा टेम्पलेट और इम्पोर्टेंट है रेलिवेंट डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना ही है क्योंकि विदाउट प्रूफ विदाउट रेलिवेंट डॉक्यूमेंट आपके क्लेम्स जो हैं वो कंसीडर नहीं किए जाएंगे DBB के दौरान। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपका सवाल ये हो सकता है कि मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे किस मैट्रिक के लिए क्या डॉक्यूमेंट लगाने हैं। बहुत आसान है, अगर आपने कोई इवेंट ऑर्गेनाइज किया है और आप कहते हैं कि आपने ये इवेंट ऑर्गेनाइज किया है तो उस इवेंट की रिपोर्ट आपको लगानी है और उसके फोटोज लगाने हैं। तो इसी तरीके से आप कहते हैं कि आपके यहाँ एकेडमिक आपके यहाँ सिलेबस रिविजन हुआ है तो BOS के मिनट्स या BOS के मिनट्स आपको लगाना पड़ेंगे, बोर्ड ऑफ स्टडीज के। तो जो भी आप क्लेम करते हैं उससे संबंधित डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो हमने SOP बनाई है प्रोसीजर, मैट्रिक का मतलब क्या है, उसके लिए कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं। तो ये सारी जानकारी NEP की वेबसाइट पे दी गई है, SOP को डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद आपके पास पढ़ लीजिए तो फिर आपके लिए ये जो सारा NEP की प्रोसेस है वो बहुत आसान हो जाएगी। हाँ, आखिरी जो की इंडिकेटर है वो है एलुमनी एंगेजमेंट। तो एलुमनी एंगेजमेंट में दो प्रश्न है कि आपके यहाँ तो रजिस्टर्ड एलुमनी एसोसिएशन है या नहीं, है तो उनका क्या कॉन्ट्रीब्यूशन, ये बहुत जरूरी है। अब कई लोग ये भी कहते हैं कि हमारे पास एलुमनी एसोसिएशन हमारे यहाँ एलुमनी मीटिंग तो होती है पर रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है। तो रजिस्ट्रेशन तो आपको रजिस्ट्रेशन करवा लेना चाहिए और अगर आप मीटिंग हुई है तो आप उनकी जानकारी भी दे सकते हैं जब भी जो भी संबंधित मैट्रिक है उसमें। अगला जो है 5.4.2 एलुमनी कंट्रीब्यूशन ड्यूरिंग द लास्ट 5 ईयर, तो कितना एलुमनी की तरफ से आपको कंट्रीब्यूशन मिला है। तो मान लीजिए आपके यहाँ एक्टिव एलुमनी सेल है और आपके एलुमनी के साथ आप मीटिंग करते हैं तो आपके एलुमनी अगर बहुत अच्छी अच्छी जगहों में प्लेस्ड हो गए हैं तो डेफिनेटली वो आपको किसी भी ना किसी रूप से सपोर्ट करते हैं। अगर आपने कुछ आपके पास कुछ फंडिंग है जो एलुमनी से आपको मिला है तो उसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा और वो जानकारी आपको यहाँ पर। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। फिर आता है स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे, तो ये बहुत जरूरी है, ये बहुत इसका बहुत विशेष होता है जब आप कॉलेजेस की बात करते हैं या यूनिवर्सिटी की बात करते हैं। तो ऑनलाइन स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे हम इसको कहते हैं और इसमें आप देख सकते हैं एक्चुअली इस प्रोसेस में क्या होता है, जैसे ही आप SSR भरते हैं SSR भरने के इमीडिएटली बाद आपका जो स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे है वो शुरू हो जाता है और आपसे आपको जब SSR भरते हैं उस समय एक
एक एक्सेल फाइल आपको अपलोड करनी होती है जिसमें आप यहाँ पर जितने भी स्टूडेंट हैं उनकी डिटेल, जो भी ऑनरोल स्टूडेंट है उनकी डिटेल यहाँ पर आपको देनी होती है। और जो जैसे मान लीजिए आपके यहाँ 1000 स्टूडेंट है और आपने उनकी डिटेल्स जो है वो एक्सेल फाइल में दी है, तो डॉक्टर सविता जैन, डॉक्टर सविता जैन प्लीज योर ऑडियो। डॉक्टर सविता जैन, यस। हाँ, तो जो स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे ने जो भी डिटेल दिया है, मान लीजिए आपके यहाँ ऑन रोल का मतलब जो स्टूडेंट आपके पास आपके कैंपस में है, तो ऑन रोल स्टूडेंट की संख्या आपको देनी है, उनकी जानकारी आपको देनी है, उनके नाम, उनके एनरोलमेंट आईडी। तो इसके लिए हमने डेटा टेम्पलेट ऑलरेडी बनाया है, आप उसको वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें आपको एक ही शीट, एक ही एक्सेल फाइल में अलग अलग शीट्स में आप आपको जानकारी दे सकते हैं। तो उनके आप नंबर दे दीजिए और उनकी जानकारी दे दीजिए। जानकारी में सबसे इम्पोर्टेंट होता है ईमेल आईडी बहुत इम्पोर्टेंट है। तो मान लीजिए आपने 500 स्टूडेंट की संख्या हमको दी है और उसमें से जो 500 स्टूडेंट है उसमें आपने 500 स्टूडेंट की ईमेल आईडी भी दी है और इसमें हम उम्मीद करते हैं कि आप जो भी स्टूडेंट आपके आए हैं आप 100% डेटा दीजिए। लेकिन मान लीजिए किसी कारण से आप 100% डेटा नहीं दे पा रहे हैं तो आप मिनिमम 60% डेटा देना कंपलसरी है। तो मान लीजिए आपके यहाँ 500 स्टूडेंट है तो आपने पूरे 500 की जानकारी भर दी है तो बहुत अच्छा है, और अगर 500 की जानकारी नहीं दे पा रहे हैं तो मिनिमम 60% यानी कि 300 स्टूडेंट की जानकारी आपको देना ही होगी। और उन 300 स्टूडेंट की जानकारी देते समय आपको उनके ईमेल आईडी देना होंगे और फोन नंबर इतना कंपलसरी नहीं है लेकिन ईमेल आईडी बहुत जरूरी है। अब जब आप ये सारी जानकारी हमको देते हैं तो हमारे सिस्टम जो है वो उसको फिल्टर करता है और मान लीजिए आपने सेम रिपीटेड ईमेल आईडी दिए हैं तो सिस्टम जो है वो एरर दिखाएगा और जो रिपीट ईमेल आईडी है वो उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। मान लीजिए आपके पास दो स्टूडेंट है एक्स और वाई, और एक्स और वाई के लिए दोनों के लिए आपने एक ही ईमेल आईडी दिया है तो उस संख्या को जो हमारा कंप्यूटर है वो रिजेक्ट कर देगा, नाम को रिजेक्ट कर देगा, तो वो आपको फिर से नया अच्छा वाला फिर से आपको डेटा टेम्पलेट लगाना होगा जिसमें कि रिपीट ना हो और रिपीट ईमेल आईडी ना हो, ये बहुत जरूरी है। तो एक बार जब आप सारी जानकारी हमको दे देते हैं तो कंप्यूटर क्या करता है, जो भी आपने स्टूडेंट की संख्या दी है उसमें से 30% स्टूडेंट को रेंडमली सिलेक्ट करता है। तो मान लीजिए आपने 500 स्टूडेंट की संख्या है तो 500 में से 30% वो सिलेक्ट करेगा, मतलब 150, और उन 150 स्टूडेंट को रेंडमली ईमेल जाएगा। वो ईमेल होगा कि उनको स्टूडेंट एक फीडबैक फॉर्म होगा अपने इंस्टीट्यूशन के बारे में, उस फीडबैक फॉर्म को भरना होगा। अब उसमें 0, 1, 2, 3, 4 मतलब किस तरीके अपने ऑर्गेनाइजेशन से सेटिस्फाइड है या नहीं, टीचिंग लर्निंग से सेटिस्फाइड है या नहीं, इस तरीके के कुछ क्वेश्चन है, उन क्वेश्चन को उनको 0 से 4 स्केल पर मार्किंग देनी होती है और वो मार्किंग देने के बाद जब वो क्लिक करते हैं सबमिट पे तो वो ऑटोमेटिकली जो फीडबैक है वो हमारे पास आ जाता है। तो इसमें हम एक्सपेक्ट करते हैं कि से कम 10% स्टूडेंट या मिनिमम या फिर 100 10% और 100 जो भी कम हो उतने स्टूडेंट को रिस्पॉन्ड करना जरूरी है। अगर मिनिमम 10% या 100 स्टूडेंट रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे फेल माना जाता है, और जब वो फेल माना जाता है जो भी वेटेज है उस पर्टिकुलर मेट्रिक के लिए वो 0 हो जाता है, तो आप उसमें स्कोर नहीं कर पाते हैं। इसके लिए आपको अपने स्टूडेंट को ट्रेन करना है, उनको आपको बताना है किस तरीके से उनको फीडबैक मिलेगा, और अगर उनको ईमेल लिंक मिलता है तो उनको अपने ईमेल से उस फीडबैक को सबमिट करना है। साथ ही साथ आपको ये ध्यान रखना है कि स्टूडेंट की ईमेल आईडी फंक्शनल है, एक्टिव है, और वो कोई पासवर्ड, मतलब कई बार ऐसा होता है कि वो टीचर से हमें फोन करके बोलते हैं या इंस्टीट्यूशन बोलते हैं कि ईमेल आईडी तो है लेकिन स्टूडेंट जो है वो अपना पासवर्ड भूल गया है। तो आपको ये ध्यान रखना है जब आप उनकी ईमेल आईडी दे रहे हैं तो या तो आप उनको कह के नए ईमेल आईडी बनवा लीजिए और उनको ये कहिए कि उनको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड याद रखना है। आप उनको ट्रेन कीजिए कि वो स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे कैसे अटेंड करना है, लेकिन बात के लिए ट्रेन मत कीजिए कि उनको उस स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे में क्या स्कोर देना है। कई बार कंप्लेंट भी मिलती है कि हमारा इंस्टीट्यूशन, स्टूडेंट लिखते हैं कि हमारा टीचर जो है, हमारा आईसीएसई कोऑर्डिनेटर जो है, वो हमको कह रहा है कि सब में 4 दे दो। तो 4 देने के लिए आपको बाध्य नहीं करना है, यू शुड नॉट स्ट्रेस अपॉन दोज थिंग,
वो उनको अपना डिसीजन लेने दीजिए, लेकिन हाँ उनको आप ये बताइए कि स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे इस तरीके से नेक्स्ट और उनको वो अटेंड करना है। अब आपका ये सवाल हो सकता है कि वो स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे में कैसे क्वेश्चन होंगे, तो क्वेश्चन ओपन बुक है, ओपन बुक क्वेश्चन है, आपके सारे क्वेश्चन पेपर पहले से ही लीक हुआ है, तो आप ऑलरेडी देख सकते हैं हमारी नेक की वेबसाइट पे जहाँ पर लिखा हुआ है, एक तो गाइडलाइन है तो आप उसके रूल पढ़ सकते हैं, और दूसरा क्वेश्चन एयर है, तो क्वेश्चन एयर जो है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, तो आप उसको डाउनलोड कर लीजिए, उसमें क्वेश्चन लिखे हुए हैं, तो आप उन क्वेश्चन को स्टूडेंट के साथ शेयर भी कर सकते हैं, और बाद स्टूडेंट अपना फीडबैक भी वो जैसा आपके इंस्टीट्यूशन के बारे में फील करते हैं उनको भरने दीजिए। नेक्स्ट स्लाइड सर। तो इस तरीके से ये मैं बता चुकी हूँ ऑलरेडी। नेक्स्ट स्लाइड सर। हाँ, तो एक बार आपने आपके स्टूडेंट ने स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन सर्वे का रिस्पॉन्ड कर दिया है, तो वो जिस तरीके से भी उन्होंने रिस्पॉन्ड किया है वो सारे फीडबैक मिला के आपका एक ओवरऑल स्कोर जनरेट होता है इस पर्टिकुलर मेट्रिक के लिए, और वो स्कोर वेटेज से कैलकुलेट होकर आपका